सूरतुल कसस आयत नंबर 17 रुकू नंबर 3। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج فإن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف
الله أن يقتلون فأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون قال سنشد عضدك بأخيك فنجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو ہمیں اس سیدھے راستے کی طرف ہدایت اس نے دی ورنہ ہم خود بالکل بھی اس راستے کو نہیں پا سکتے تھے تو اللہ تعالی ہمیں توفیق دی اس نے اور ہمارے لیے اس نے یہ قرآن نازل کیا اور ہمیں یہ اب توفیق وہ دیتا ہے کہ ہم اس کو بیٹھ کے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں اب اصل بات یہ ہے کہ بتانے میں بھی ٹھیک حق بات بتائی جائے بات ادھر ادھر نہ ہو اور وہی حکمت اور وہی منشا ہو جو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے اور اللہ تعالیٰ اپنے نفسوں کے شر سے ہمیں بچائے رکھے کیونکہ جب ہم بول رہے ہوتے ہیں تو بعض اوقات اپنے نفس کے شر میں ہم زیادہ بعض اوقات جس چیز پہ زیادہ زور ڈالنا نہیں چاہیے اس پہ زیادہ زور آ جاتا ہے کس چیز کو نمایاں کرنا ہے کس چیز کو زیادہ بیان کرنا ہے تو اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے یہ بہت ہی بڑی ذمہ داری ہے بہت ہی بڑی ذمہ داری ہے تو اللہ تعالیٰ حق بیان کرنے کی توفیق دے توفیق وہی دیتا ہے اور اسی سے توفیق مانگ کے ہی ہم قدم آگے بڑھا سکتے ہیں ہم نہیں کہہ سکتے کہ ہم خود اپنے واسطے کچھ جو ہے وہ کوشش کر رہے ہوتے ہیں اللہ کی توفیق سے یہ سب ہو رہا ہوتا ہے اور اسی طرح سننے والوں کے بھی دل اللہ تعالیٰ یکسور رکھے متوجہ رکھے اور وہی بات سنیں جو حق ہے اور حق ہی لے کر اٹھیں کیونکہ حق ہی قیامت کے دن ترازو میں رکھا جانا ہے اس حق پر ہی میرے اور آپ کے نام اعمال جانے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں قیامت کے دن جو ہے وہ ایک دوسرے کے حق میں حجت بنائے یہ مجلسیں اللہ تعالیٰ دوبارہ ہمارے سامنے لے آئیں تو یہ مجلسیں ہمارے لیے خوشی کا باعث ہوں نہ کہ ہمارے لیے ایک غم
का मौका कि हमें वो मौका मिला मगर हमने उससे वो फायदा नहीं उठाया था। तो क्यामत के दिन ये एक गम की बात होगी, हसरत की बात होगी। तो क्यामत के दिन इसे अल्लाह ताला हमारे लिए हमारे हक में हुज्जत बना दे। हमने अच्छा आज उन्होंने रुकू की तिलावत आयत नंबर 22 से की है ना, तो हम भी तर्जुमा इधर से ही शुरू कर लेते हैं। सूरतुल कसस है और मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा, यानी आप देखेंगे ये तीन चार सूरतें मिला के तो पूरा किस्सा बन जाता है। कोई पार्ट अल्लाह ताला ने किसी सूरत में बयान किया है और कोई पार्ट जो है वो किसी सूरत में बयान किया है, और उनके किस्से में चूंकि बहुत ज्यादा अलामत और निशानियां हमारे आज के दौर के लिहाज से हैं तो इसलिए ये किस्सा बहुत ही जबरदस्त है, बहुत गौर से सुनने वाला है। मूसा अलैहिस्सलाम की ट्रेनिंग अल्लाह ताला ने जो दरबारी माहौल और हुकूमती मामलात होते हैं और जो रूलिंग क्लास होती है, जो क्लास रूल कर रही होती है, जो तबका मुआशरे को रूल कर रहा होता है ना, पहले अल्लाह ताला ने उसमें रख के उनकी तरबियत की और मामलात और मसाइल को वहां पे देखना और समझना दिखाया। और अब अल्लाह ताला की तरफ से हिकमत ये थी कि अब वो उस माहौल से निकले और बिल्कुल ही जो है वो सहराई और मुजाफाती इलाके में चले जाए और वहाँ वो एक लंबा अरसा जो है वो बकरियां वगैरह चराएं और बिल्कुल नीचे दरअसल अवामुन नास के जो हालात होते हैं, वहाँ के जो मसाइल होते हैं उसको अंदर रह के उसको देखें और समझें, और ताकि वो जो जब अल्लाह ताला उनको अपने रसूल बनाए तो वो उस दोनों तरह की तरबियतों से गुजर चुके हैं। और इसके हमने पीछे पढ़ा, अल्लाह ताला ने कहा कि वस्तनातुका लिनफ्सी, कि मैंने जब वो वापस आ रहे थे और कोहे तूर पे अल्लाह ताला से पहली मुलाकात हुई तो अल्लाह ताला ने कहा मैंने तुझे अपने काम का बना लिया, यानी तेरी ट्रेनिंग जो है वो कम्प्लीट हो गई है और तू अब मेरे जो जो मैं चाहता हूँ जैसा तुझे होना चाहिए था तू वैसा बन गया है। अब यहाँ वाकयात में मिस्र से निकलकर जब मूसा अलैहिस्सलाम ने मदियन का रुख किया, ये जो वाकया था लड़ाई वाला इसकी कल उम्मीद है कि मुझे समझ आ गई होगी। हमने इसको ऐसे समझा था कि अवामुन नास के अंदर फ्रस्ट्रेशन के कई असबाब होते हैं और आप देखें कि हमें आज के जमाने में हम कहते हैं कि चौक पे जरा सी किसी की गाड़ी भी किसी को लग गई है ना, जरा सी बाइक भी, और वहां पे ही जो है वो अच्छी खासी लड़ाई शुरू हो जाएगी। एक किसी ने जरा सा टच किया और गाड़ी वाले भाई उतर के तो थोड़ा पूरा थप्पड़ सीध करेंगे और अच्छी खासी वहां पे लड़ाई शुरू हो जाएगी। और या मोटरसाइकिल है तो वो भी अगर मतलब दो मोटरसाइकिलें लग गई हैं, दो साइकिलें लग गई, यानी आम टेम्परामेंट जो पब्लिक का है इस वक्त जो आप देख रही हैं, जो तहमल जो बर्दाश्त जो टेम्परामेंट है वो आपको महसूस होता होगा कि वो नहीं है जिस तरह से होना चाहिए। तो ये दरअसल वो एक झलक अल्लाह ताला ने दिखाई है कि जब ऐसे शॉर्ट टेम्पर के लोग जब आपस में एक दूसरे में कोई मामला कर रहे होते हैं तो एक शरीफ तबा आदमी जो बुराई को बुराई समझता है, लड़ाई को बुरा समझता है, वो बीच में कोई किसी के ऊपर ज्यादती नहीं करना चाहता, वो कोई जुल्म नहीं करना चाहता, लेकिन जब ऐसे शॉर्ट टेम्पर्ड ऐसे उस माहौल में जब वो एंटर होता है तो उस शरीफ तबा आदमी से भी ज्यादती हो जाती है। और ये अल्लाह तआला ने दिखाया कि दरअसल वो इसको गुनाह ही समझे और अल्लाह से उन्होंने इस पे फौरन माफी मांगी और अल्लाह ताला ने इससे उनको माफ भी कर दिया। अब मिस्र से निकलकर जब मूसा अलैहिस्सलाम ने मदियन का रुख किया तो उसने कहा कि उम्मीद है कि मेरा रब मुझे ठीक रास्ते पर डाल देगा। जब वो मदियन के कुएं पर पहुंचा तो उसने देखा कि बहुत से लोग अपने जानवरों को पानी पिला रहे हैं और उनसे अलग एक तरफ दो औरतें अपने जानवरों को रोक रही हैं। और इन आयात की रोशनी में हमने ये समझा कि जो वर्किंग विमेन होती हैं काम करने के लिए, औरत का दायरा कार जो है वो घर है, बुनियादी दायरा कार घर है। और यहाँ से आगे चलने से पहले मैं ये बात बता दूं कि मर्द का बुनियादी दायरा कार जो है वो कमाना है, उसकी मईशत है, उसे घर से निकलकर तो अपनी मईशत के लिए स्ट्रगल करनी है और उसको जो जिहाद और इस्लामी हुकूमत की जो हिफाजत के लिए जो जिम्मेदारियां अल्लाह ने दी हैं उसको वो सर अंजाम देनी है, और औरत को घर का दायरा कार जो है वो चलाना है। और इसको जो ये ओरिजिन है ना, इस ओरिजिन पे ही हमें अपने मुआशरों की तश्कील देनी है कि अगर एक औरत जो है वो घर के काम ना करती हो, चाहे वो बाहर किसी बहुत बड़ी मिल के अंदर कोई जनरल मैनेजर लगी हो, मगर घर में पकना क्या है, घर का चाहे उसने 10 या 20 मुलाजमों का स्टाफ हो उसके घर के अंदर, मगर इसके बावजूद ये जिम्मेदारी उस औरत के ही सर पे होगी कि घर में पकना क्या है,
वॉशिंग किस टाइम पे होनी है, उसे संभालना किसने है, सफाई किसने करानी है, फलां काम, ये तो बेसिक। और इसी तरह अगर मर्द जो है वो कोई काम भी ना करता हो, वो बिल्कुल घर ही बैठा हो, तब भी बाहर की सारे काम और कमाने की, यानी हम उसको एक अच्छा मर्द नहीं समझेंगे अगर वो अपनी वो वाली जिम्मेदारियां अदा ना करता हो जो ओरिजिनली उसकी है। तो यहाँ से अब अल्लाह ताला बता रहे हैं कि वो खवातीन दो निकली और वो उस अपने जानवरों को पानी पिला रही थी, तो वहां मर्दों का कोई इख्तलात, कोई मिक्स गैदरिंग हमें नजर नहीं आ रही, बल्कि मर्दों को मर्द आगे पिला रहे हैं और वो पीछे अपने जानवरों को रोक के खड़ी है कि कहीं पे। तो हम औरतों के लिए कितना बड़ा लहमल है, जहां मर्द खड़े नजर आए साइड पे हो जाए, खाम खा मर्दों के बीच बीच में घुसना और जो है वो उस जो डिस्टेंस होता है उसको क्लोज कर देना, ये कोई मुनासिब बात नहीं है। ये बहुत बड़ा तर्ज अमल है जो उन दो खवातीन के दरमियान था। और मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा कि तुम्हें क्या परेशानी है, मर्दों के लिए ये कि वो खवातीन की उसके लिए सपोर्टिव एटीट्यूड होगा, ना कि उनको गलत मकासद और गलत इरादों के लिए उनकी तरफ मतवज्जो होना। तो सपोर्टिव एटीट्यूड है कि तुम्हें क्या परेशानी है। उन्होंने कहा हमें अपने जानवरों को पानी नहीं पिला सकती जब तक ये चरवाहे अपने जानवर ना निकाल ले जाए, हमारे वालिद एक बूढ़े आदमी है, यानी जेन्युइन रीजन है कि कोई मर्द है ही नहीं है, वालिद बूढ़े हैं और वो काम कर नहीं सकते, तो इन खवातीन को काम के लिए निकलना पड़ा। ये सुनकर मूसा अलैहिस्सलाम ने उनके जानवरों को पानी पिला दिया। देखिए पानी पिला के उन्होंने दोबारा उन औरतों से बेतकल्लुफ होने की कोई कोशिश नहीं की, बल्कि वो बिल्कुल अपनी जिंदगी के उस मकसद पर जिसके लिए अल्लाह ताला उनको प्रिपेयर कर रहे हैं वो उसके ऊपर फोकस्ड हैं। और फिर एक साय की जगह जा बैठे और अल्लाह ताला से दुआ की, रब्बी इन्नी लिमा अंजलता इलैया मिन खैरिन फकीर, कि ऐ अल्लाह मैं जो खैर भी तू मेरे ऊपर नाजिल करेगा मैं उस खैर का फकीर हूँ, मोहताज हूँ। और इसको आप यूं समझें कि जैसे हालात हर तरफ से बंद हो गए, किसी तरफ से ना लगता हो, तरफ कॉल सुन लो प्लीज। जी बेटे, हाँ जी, हेलो, वालेकुम अस्सलाम। नहीं नहीं आई, अच्छा पता करती हूँ फिर, मैं ब्रेक टाइम करके पता करती हूँ, क्लास शुरू हो गई, ठीक है, अल्लाह हाफिज़। तो यूं आप तसव्वुर करें कि जैसे एक भूख घट, बिल्कुल ऐसा बंद कमरा जिसमें कोई एक दर्ज भी रोशनी की नहीं है, बिल्कुल घटा टोप अंधेरा। तो आप जरा तसव्वुर करें कि जब हमारी रात में जब आंख खुलती है और कमरे में इस कदर स्याह अंधेरा हो, तो हमारी आंख सबसे पहले क्या तलाश करती है कि कहाँ किस कोने से जरा सी कहीं से रोशनी आ रही है, तो हमारी नजर उधर को जाएगी। यानी इंसान इतना अपने हालात में ऐसे बंद हो चुका है जैसे वो उस स्याह अंधेरे कमरे में, तो वो जो एक जरा सी रोशनी की किरण भी उसे नजर आए, तो वो मूसा अलैहिस्सलाम कह रहे हैं कि मैं तो ऐसे हालात में आ गया हूँ और अल्लाह जो तो मुझे इतनी सी भी मेरे लिए कोई भलाई को जाहिर करेगा तो मुझे तो उसकी शदीद जरूरत है। कुछ देर ना गुजरी थी कि उन दोनों औरतों में से एक शर्मो हया के साथ चलती हुई इसके पास आई और कहने लगी, मेरे वालिद आपको बुला रहे हैं ताकि आपने हमारे लिए जानवरों को जो पानी पिलाया है उसका अजर आपको दे। अब ये मुफ्त की खिदमतें भी कोई पसंदीदा तर्ज अमल नहीं है, एक गैरतमंद खुददार खानदान के तौर पर। तो आप देखें कि हम खिदमत लेने में हम बड़े मास्टर होते हैं, कौन मेरा क्या काम कर सकता है, किस किस से मैं क्या क्या खिदमत ले सकती हूँ, लेकिन मुफ्त, तो ये मुफ्त मुफ्त खोरों का कोई कल्चर कुरान हमें प्रेजेंट नहीं करता। वो देखिए उन्होंने इतनी सी खिदमत उनकी की है कि उनके जानवरों को पानी पिला दिया और उनको जाके उन्होंने अपने वालिद को बताया, तो उनके वालिद जो थे वो उन्होंने कहा कि उन्हें बुला के लाओ, ये तो फिर उसने जो काम किया उसको पे करें, उसकी अदायगी उसको करनी है, बुला के लाए उसको। मूसा अलैहिस्सलाम जब उनके पास पहुंचे तो वापस अलैहिल कससा, तो अपनी पूरी कहानी, अब उन्होंने पूरी कहानी उनको सुनाई और कहा, तो उन्होंने कहा नजउता ला तखफ, मत डरो, नजउता मिनल कौम ज़ालिमीन, हम तो अब तुम निजात दे दी गई है तुम्हें जालिम लोगों से। उन दोनों औरतों में से एक ने अपने वालिद से कहा, भजन इस शख्स को नौकर रख लीजिए, बेहतरीन आदमी जिसे आप मुलाजिम रखें वही हो सकता है जो मजबूत और अमानतदार हो, इन्ना खैरा
मनिस्तजरता कल कवियुल अमीन। अब देखें दो अमानतदार हैं, यानी अगर हम कोई भी मुलाजम रखना चाहें तो कवि होने का क्या मतलब है कि बस वो ताकतवर हो। यहाँ कवि होने का मतलब ये है कि जो आपकी रिक्वायरमेंट है उस लिहाज से उसके अंदर वो सलाहियत मौजूद हो। जैसे अगर आपको तो घर के लिए कोई मेड चाहिए, मुलाजमा चाहिए सफाई करने के लिए, या आपको चाहिए कि आप कपड़े धुलाएं और वो इतनी जो है वो ज़ईफ है और इतनी वो कमजोर है कि वो कपड़े बेचारी क्या धोएगी, तो आप ऐसी मुलाजमा को रख लेंगी तो आप उल्टा परेशान होंगी कि मैं अब अपना काम किस तरह से कराऊं। इसी तरह अगर आपको कोई आईटी के लिए कोई टीचर रखनी है तो आपको जाहिर है कि उसके कवि होने का मतलब ये होगा कि वो अपने इल्म में और उतना जितना वक्त देना चाहिए उसके लिहाज से भी उसके अंदर हो, वो इल्म भी उसके अंदर हो जो उसको पोस्ट दी जा रही है वो वाली रिक्वायरमेंट को पूरी करती हो। और अमीन का क्या मतलब होगा? अमीन का एक मतलब तो ये है कि वो चोर ना हो, कोई चीजें ना चुराए, इधर उधर खयानत ना करे। और एक मतलब ये है कि मुलाजम जब हम रखते हैं ना तो हम उसके साथ कुछ बातें तय करते हैं, कुछ शराइत तय करते हैं, और मुलाजिम को जब रखा जाए तो सारी बातें उस वक्त खुल के कर लेनी चाहिए। कुछ बातें हमारे दिल में होती हैं और हम कंफ्यूज होते हैं उन बातों के ऊपर, और हम बाद में फिर ऑटोमेटिकली अपने मुलाजिम से ये एक्सपेक्ट करते हैं कि वो मेरी मर्जी, क्योंकि मेरी ये ख्वाहिश है तो इसके मुताबिक ही चले। तो जैसे जो जो चीजें जो शराइत होती है ना, जो बातें होती हैं पूरी डिटेल के साथ पहले बैठ के तय कर लेनी चाहिए। और बहुत अच्छी बात भी होती है कि उन्हें कहीं लिख भी लेना चाहिए, लिखा हुआ अगर मुआहदा ही घर वाली मुलाजमा से भी किया जाए, क्योंकि हम कभी हम रख लेते हैं और फिर वो चार दिन गुजरते हैं, पांच दिन हम कहते हैं हजरत जाले उतार दो, तो कहती है बाजी जाले तुझे कोई नहीं सी मेरे नक्की थे, है ना, तो वो फिर एक मिसअंडरस्टैंडिंग दोनों के दरमियान जो है वो तय होती है। कोई भी बड़ी से बड़ी ऑर्गेनाइजेशन आप देखिए, हमारी मुल्क की सतह पे हमारे प्राइम मिनिस्टर हमारे प्रेसिडेंट भी जब हलफ उठाते हैं तो उनके लिए भी यही दो बातें होंगी, यही बातें होंगी। वो भी एज अ सर्वेंट हलफ उठाते हैं और अपनी उस सर्विस की तनख्वाह लेते हैं, तो जो कमिटमेंट वो करते हैं उस कमिटमेंट को पूरा करना उनकी बुनियादी जिम्मेदारी होगी। तो दो बातें उन्होंने कही कि ये दोनों सिफात हमें इनके अंदर। अच्छा, अब अमानतदारी उनके अंदर उन्हें कैसे नजर आई थी? उन्होंने तो सिर्फ जानवरों को पानी पिलाया था। हाँ, जो मूसा अलैहिस्सलाम ने जो उन खवातीन की तरफ देखा ही नहीं, बिल्कुल देखा ही नहीं, और अपनी उसमें आके उसमें बैठ गए, उन्होंने बस उतना काम किया जितना काम की उनको जरूरत थी, और उसके बाद उनकी तरफ उन्होंने नजर उठा के नहीं देखा। तो ये उन्होंने नजर आया कि ये अमीन भी हैं। इसके बाद बाप ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, मुझे इस किस्से में बड़े ही दिलचस्प पॉइंट मिलते होते हैं। एक तो आप देखें औरतों के तजिए शख्सियतों के कितने जबरदस्त होते हैं। खवातीन जो है जो समझदार दाना खवातीन होती हैं वो एक दफा देख के ही पूरा बता देती हैं कि इसकी शख्सियत कैसी है। तो उन्होंने कितना सही तजिया किया और आके अपने वालिद को कितनी सही रिपोर्ट दी और कितना दानाई का ठीक मशवरा दिया। उनके बाप ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, मैं चाहता हूँ कि अपनी दो बेटियों में से एक का निकाह तुम्हारे साथ कर दूं, बशर्ते ये कि तुम 8 साल तक मेरे पास वहां मुलाजमत करो, अगर 10 साल पूरे कर दो तो ये तुम्हारी मर्जी है और मैं तुम पर सख्ती नहीं करना चाहता, तुम इंशाल्लाह मुझे नेक आदमी पाओगे। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ये बात मेरे और आपके दरमियान तय हो गई, इन दोनों मुद्दतों में से जो भी मैं पूरी कर दूं उसके बाद फिर कोई ज्यादती मुझ पर ना हो, और जो कुछ कॉलम करार हम कर रहे हैं अल्लाह इस पे निगहबान। देखिए बकायदा कमिटमेंट हुई है। अभी वो दोनों में से किस लड़की की शादी करना चाहते हैं और शादी हुई बाद में बकायदा निकाह हुआ, यानी ये अभी पहले जैसे मामला तय हो रहे होते हैं। यही वजह है कि जब मंगनियां भी कर रहे हो ना तो शादी से कबल जो मंगनी और शादी के दरमियान का टाइम होता है ना उसमें सारी बातें खुल के तय होनी चाहिए। जितना ज्यादा आप डिस्कशन कर लेंगे, खुल के तय करेंगे चीजें, उतनी ही मिसअंडरस्टैंडिंग्स बाद में कम होंगी। तो उन्होंने कहा कि तुम 8 साल रहो और अगर 10 कर दो तो बहुत अच्छी बात है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि मूसा अलैहिस्सलाम ने वो मुद्दत पूरी की जो उनके ससुर के लिए खुशगवार थी, यानी उन्होंने 10 साल वहां पे गुजारे। और वो पूरा करने के बाद कहते हैं इसके बाद
आप मुझे फिर कोई वो नहीं कहेंगे, बैनी व बैनक, और जो दोनों मुद्दतों में से भी मैं पूरी कर दूं, फला उदवान अलै, तो आप मेरे ऊपर कोई ज्यादती नहीं करेंगे। फिर आप उस वक्त कोई जज्बाती जहर सीन बन सकता है, राय बदल सकती है, फैसला बदल सकता है, लेकिन कहा कि ये अब एक कमिटमेंट मानदा है, इसको पूरा करना है, और जो कुछ कौलो करार हम कर रहे हैं, वल्लाहु अलामा नकूलु वकील। जब मूसा अलैहिस्सलाम ने मुद्दत पूरी कर दी और वो अपने अहलो अयाल को लेकर चला, तो तूर के जानिब उसे एक आग नजर आई। उसने अपने घर वालों से कहा, ठहरो, मैंने एक आग देखी है, शायद कि मैं कोई खबर ले आऊं, इस आग से कोई अंगारा ही उठा लाऊं जिससे तुम ताप सको। वहां पहुंचा तो वादी के दाहिने किनारे पर मुबारक खित्ते में एक दरख्त से पुकारा गया कि ऐ मूसा, मैं ही अल्लाह हूँ तमाम जहान का मालिक। और हुक्म दिया गया कि फेंक दे अपनी लाठी। जो ही के मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि वो लाठी सांप की तरह बल खा रही है, तो वो पीठ फेर कर भागा और उसने मुड़ कर ना देखा। इरशाद हुआ, मूसा पलट आ और खौफ न कर, तू बिल्कुल महफूज है, अपना हाथ गिरेबान में डाल, चमकता हुआ निकलेगा बगैर किसी तकलीफ के, और खौफ से बचने के लिए अपना बाजू खींच ले। यहाँ पर ये एक अजाफी तदबीर बताई गई है, यानी जब कोई खौफ का वक्त आए तो अपने बाजू, यहाँ मौलाना ने ये लिखा हुआ है कि दो शक्लें हो सकती हैं भेजने की, एक तो ऐसे खड़े हैं और बाजू ही जोर से साथ लगा ले, बाजू ही साथ लगा ले, और दूसरा ये कि एक हाथ को दूसरे हाथ के बगल में रख के ऐसे जोर से उसको दबा ले। तो जो भी खौफ का लम्हा होगा, होता है बाज़कात कोई अल्लाह ताला आजमाना चाहे तो किसी तरह का खौफ भी जिंदगी में आ सकता है। तो ये एक टिप अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को दी कि जब वो उसके दरबार में जाएं तो अगर उन्हें खौफ महसूस हो तो वो ऐसा करें, और यानी इस तरह से करने से एक अमल है जो खुद अल्लाह ने रिकमेंड किया है, और ऐसा करने से खौफ फिर महसूस नहीं होगा। ये दो रोशन निशानियां हैं तेरे रब की तरफ से फिरौन और उसके दरबारियों के सामने पेश करने के लिए कि वो बड़े नाफरमान लोग हैं। मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, मेरे आका, मैं तो उनका एक आदमी कत्ल कर चुका हूँ, डरता हूँ कि वो मुझे मार डालेंगे। लेकिन दो ही वजह हमने पीछे भी पढ़ी थी कि दावत अल्लाह के काम में दो रुकावटें होती हैं, एक ये कि हमें खुद बात करने में दुश्वारी होती है, और दूसरा ये कि हमें खुद अपना माजी लग रहा होता है कि मैं तो इस काबिल नहीं हूँ। जब हम कहते हैं ना कि आप आए, आप ये काम करें, आप आगे बढ़े, आप ये काम करें, तो पहली बात दूसरों की तरफ से यही आती है कि मैं तो इस काबिल नहीं, और वो जो इस काबिल अपने आप को नहीं देख रहे होते तो उसकी वजह ये दोनों ही होती है, या तो हमारे पास वो इल्म नहीं होता, उसका उसका हल ये है कि अच्छी तैयारी के साथ हम अपने काम को किया करें और पहले अच्छा लिखा करें, पढ़ के अच्छे से अपने काम को लेके चला करें, और दूसरा ये कि माजी के गुनाह, तो माजी के गुनाहों की अल्लाह से सच्ची तौबा करके हम आगे बढ़ें, अल्लाह ताला माफ करने वाला है। तो लोग तो बाज नहीं आते, लोग जो है ना वो उनकी तो जुबानें नहीं रुकती कि सारी तुमने जवानी गुजार ली, चलो जी अब तुम बड़ी नेक बन गई हो, अब तुम्हें याद आया जब तुम खुद सारा कुछ ये करती थी तब नहीं तुम्हें याद होता था, तो बातें तो करने वाले करेंगे, तो उन बातों से घबराना नहीं और ना उनके ऊपर कान धरने हैं। तो ये दो बातें मूसा अलैहिस्सलाम के लिए भी एक हर्डल थी, तो उन्होंने कहा कि मेरे भाई हारून जो मुझसे ज्यादा जुबान आवर है उसे मेरे साथ मददगार के तौर पर भेज दीजिए ताकि वो मेरी तायीद करे। तो अब देखें वर्क प्लान में सबसे पहला जो काम होता है ना वो अपने लिए एक साथी की तलाश है, एक ऐसा नायब, एक ऐसा साथी जो मिशन और मकसद को समझता हो। जब दो लोग मिलते हैं ना तो वो 11 हो जाते। मूसा अलैहिस्सलाम के लिए पहला काम जो था वो अपने नायब के तौर पर, अल्लाह ताला ने फिर उनकी इस दुआ को कबूल किया और हारून अलैहिस्सलाम जो है वो उनके साथी दे दिए। अल्लाह ताला का सनशुद्दु अजुदका, और हम उससे मजबूत करेंगे तेरे भाई के जरिए से तेरा बाजू, और हम उसको तुम्हारे लिए तुम दोनों को ऐसी सतवत, या मौलाना ने तर्जमा किया सतवत, असल लफ्ज है वरना जालू लकुमा सुल्तानन। अब देखिये सुल्तानी तो नहीं मिली थी उन्हें, फिरौन तो फिरौन रहा, पूरी उनकी 10 साल जो बाद में जिदोजहद है फिरौन तो बादशाह रहा,
और फिर वो वहां से निकले और बिलाकर जब दरिया में अल्लाह ने उसे गर्क किया, तो तब भी अभी आगे सफर है, अभी आगे इलाके हैं, इलाकों में काम है, पूरा सहराए दिया है जिसमें बस्तियों में जा जा के उन्होंने बहुत काम किया इस दौरान। वो जो बाद में जब फिर मन और सलवा उतरा और वो सारी, यहाँ सुल्तान से मुराद ये है कि ऐसी ऐसा रोब, ऐसा दबदबा और उनको ऐसी दलील की कुव्वत। सुल्तान के दो मतलब होते हैं, एक मतलब होता है बादशाही और एक मतलब होता है दलील, ऐसी दलील की कुव्वत। तो जब वो बात करते थे मूसा अलैहिस्सलाम तो उनकी बात इतनी ठीक होती थी, इतनी दलील की कुव्वत के साथ होती थी कि कोई जवाब में ठहर नहीं सकता था, कोई खड़ा नहीं हो सकता था, कि ऐसी सतत बख्शेंगे कि वो तुम्हारा कुछ ना बिगाड़ सकेंगे, हमारी निशानियों के जोर से गलबा तुम्हारा और तुम्हारे पैरों का ही होगा। फिर जब मूसा अलैहिस्सलाम उन लोगों के पास हमारी खुली खुली निशानियां लेकर पहुंचा तो उन्होंने कहा ये तो कुछ नहीं है मगर एक बनावटी जादू मुफ्तरा, अल्लाह ताला से इस्तेमाल किया हुआ, घड़ा हुआ, बिल्कुल क्रिएट किया हुआ, नथिंग, कुछ भी बेस नहीं है, असल में बस बनाया हुआ। और ये जो तुम बातें कर रहे हो हमारा समय ना भी हाजा, और हमने तो ये बातें अपने बाप दादा के जमाने में कभी सुनी ही नहीं। मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया मेरा रब उस शख्स के हाल से खूब वाकिफ है जो उसकी तरफ से हदायत लेकर आया है और वही बेहतर जानता है कि आखिरी अंजाम किसका अच्छा होना है। हक ये है कि जालिम कभी फलाह नहीं पाते। और फिरौन ने कहा है लेकर बाहर मैं तो अपने सिवा किसी को खुदा नहीं मानता, हमान जरा ईंटें पकवा कर मेरे लिए एक ऊंची इमारत तो बनवा, शायद कि मैं उस पर चढ़कर मूसा अलैहिस्सलाम के खुदा को देख सकूं और मैं तो उसे झूठा ही समझता। अब ये एक वाक्या है ना, इसके बारे में आप पहले क्या जानती हैं कि उन्होंने कहा, फिरौन ने कहा कि मा अलिमतु लकुम मिन इलाहिन गैरी, कि मैं अपने अलावा तो मेरे ख्याल में तुम्हारा और कोई इलाह नहीं है। फाउकिद ली या हामान अला तीनी, और ऐ हामान मट्टी से बना, जरा मट्टी के साथ जरा उसको पका, उसको आग लगा। वजअल ली सरहन, और फिर मेरे लिए एक महल बना। लअल्ली अत्तलिउ इला इलाही मूसा, ताकि मैं जरा ऊपर चढ़ूं और मैं मूसा के इलाह को देख सकूं। वइन्नी लअज़ुन्नुहु मिनल काज़िबीन, इसके बारे में कुछ पहले से कुछ पता है इस वाक्य के बारे में? फिरौन ने फिर वो महल बनवाया, हामान ने बनाया, फिर वो उसके ऊपर चढ़ा। फिरौन यहाँ तक आता है कि उसने तीर फेंका ऊपर और वो तीर को खून लग के वापिस आ गया, तो वो उसने कहा कि देखा मैंने उसको जख्मी कर दिया, जो मूसा का इलाह है मैंने उसको जख्मी कर दिया। तो इस आयत को कैसे पढ़ेंगे हम? जो इस तरह के की आयात होती है ना उनके हाशिए वगैरह को अच्छी तरह से पढ़ता है, कोशिश किया करें कि मुख्तलिफ तफासीर से उनको जरूर देखें, अपनी रिसर्च और अपने उसके साथ। असल में उसने कोई भी महल नहीं था बनवाया, कुछ भी नहीं बनवाया था, ये तो उसने मजाक उड़ाते हुए बात की थी बस। बनी इसराइल की रवायात में ये चीज आ गई कि उसने जो है वो कि उसने बनी इसराइल की जो रवायात है उनमें ये चीज फिर आई भी कि उसने फिर वो बनवाया महल या उसने क्या किया। तो अल्लाह ताला यहाँ पे ये नहीं कह रहे कि उसने फिर बनवाया, अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जब वो मूसा आए उनके दरबार में और उसने अपनी दावत पेश की तो फिरौन ने कहा है सरदारो मैं तो अपने अलावा किसी को और कोई इलाह नहीं देखता, चलो जरा हमान बनवाओ जरा एक महल, मैं जरा चढ़ू ना, मैं चढ़ के देखू जरा ऊपर इसका कहाँ है इसका इलाह। ये मजाक उड़ाया, सिर्फ बात बराए बात की, कुछ भी इसकी असल नहीं थी, कोई उसने असल में महल नहीं बनवाया ना वो उसके ऊपर चढ़ा, असलन कोई वाकया नहीं ऐसा हुआ, ये सिर्फ उसने एक बात की।
उसने और उसके लश्करों ने जमीन में बगैर किसी हक के अपनी बड़ाई का घमंड किया और समझे कि इन्हें कभी हमारी तरफ पलटना ही नहीं है। आखिरकार हमने उसे और उसके लश्करों को समंदर में फेंक दिया। अब देख लो कि इन जालिमों का कैसा अंजाम हुआ। हमने उन्हें जहन्नम की तरफ दावत देने वाले पेशरो बनाया। क्यामत के रोज वो कहीं से कोई मदद न पा सकेंगे। हमने इस दुनिया में भी इनके पीछे लानत लगा दी और क्यामत के रोज भी वो बड़ी कबाहत में मुब्तला होंगे। पिछली नस्लों को हलाक करने के बाद हमने मूसा अलैहिस्सलाम को किताब अता की, लोगों के लिए बसीरतों का सामान बनाकर, हदायत और रहमत बनाकर, शायद से लोग सबक हासिल करें। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप उस वक्त मगरबी गोशे में मौजूद न थे जब हमने मूसा अलैहिस्सलाम को ये फरमान शरीयत अता किया। तो चूंकि उस वक्त ये सारे किस्से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक से अदा हो रहे थे ना, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत का ये बड़ा जबरदस्त एक अंदाज है कि हर ऐसे मौके पे अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बशरी हैसियत है उसको हर जगह नमाया किया है कि जो सुनने वाले हैं वो आपकी साथ में इन्वॉल्व होकर तो जो असल काम है उसे कहीं भूल ना जाए। तो जो ये सारा किस्सा सुनाया और फिर कहा कि आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां पे मौजूद नहीं थे और जब इस कज़ईना इला मूसल अमरा, जब हमने मूसा अलैहिस्सलाम को इस काम को देने का फैसला किया और हम उसके बाद तुम्हारे जमाने तक बहुत सी नस्लें उठा चुकी हैं, फतवा वाला अलैहिम उम्र, और फिर लंबी उम्र गुजर गई और वमा कुन तसावियों फी अहली मदीना, और आप कोई अहले मदीन के दरमियान भी मौजूद न थे। तत्लु अलैहिम आयातिना, कि आप उस वक्त उन्हें हमारी आयात पढ़कर सुनाते। वलाकिन्ना कुन्ना मुर्सलीन, लेकिन हम हैं ये खबरें भेजने वाले, ये बात बताने वाले हम भेजने वाले हैं, ये सारा किस्से सुनाने वाले हम हैं। वमा कुन्ता बिजानिबित तूरी, और आप कोई तूर के पास भी मौजूद ना थे। इस नादैना, जब हमने उसको पुकारा। वलाकिन रहमतिम मिन रब्बिका, मगर ये तो आपके रब की रहमत है कि ये आपको ये सारी बातें बताई जा रही हैं, सारी कहानियां बताई जा रही हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला उतना गैब का इल्म अता फरमाते थे, उस वक्त अता फरमाते थे जब आपको जरूरत होती थी, और वो तो अल्लाह ताला के जो नेक और साले बंदे हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जंगों के बारे में, अब मदीना में होते थे और आप जंगों के बारे में, हजरत उमर के बारे में आता है कि वो भी ऐसी बातें कर दिया करते थे कि वहां पे सब ये हो रहा है, उन जंगों की खबर वहां बैठी तो उन्हें कैसे पता चल जाता था। तो गैब का इल्म जो है वो पूरे का पूरा अल्लाह ताला के पास है, अल्लाह के सिवा किसी और को हासिल नहीं है। अभी हम पढ़ेंगे सूरह लुकमान के आखिर में अल्लाह ताला ने गैब की 5 कुंजियां जो है वो वहां पे अल्लाह ताला ने बताई हैं, और वो कुंजियां सारी की सारी अल्लाह रब्बुल इज्जत के पास है। तो अलबत्ता इंसानों को इस रास्ते के पीछे नहीं जाना कि उसे कोई गैब का इल्म हासिल हो, उसको कोई ऐसी स्किल हासिल हो कि वो गैब का इल्म हासिल कर सके। असल में ये किस्से जो बयान किए जा रहे हैं, जिस मकसद के लिए बयान किए जा रहे हैं, उन्हीं पे फोकस रहना चाहिए कि शायद वो होश में आए। और ये हमने इसलिए किया कि कहीं ऐसा ना हो कि उनके अपने किए करतूतों की बदौलत कोई मुसीबत उन पर आए और जब वो उन पर आए तो वो कहें कि ऐ परवरदिगार, तूने क्यों हमारी तरफ कोई रसूल ना भेजा, क्या हम तेरी आयात की पैरवी करते और अहले ईमान में से होते, मगर जब हमारे हाथ से हक उनके पास आ गया तो वो कहने लगे क्यों ना दिया गया इसको वही जो कुछ मूसा को दिया गया है, क्या ये लोग उसका इनकार नहीं कर चुके जो इससे पहले मूसा अलैहिस्सलाम को दिया गया था। अब वो क्या दिया गया था, उनको मौजज़ात दिए गए थे और उनको तख्तियां भी दी गई थी तौरात की। तो अब ये जहन जो है ना वो उसी उसमें होता है कि उसी पैटर्न पे, अब अगला जो पैगंबर आएगा तो उसी पैटर्न पे आएगा, जबकि अगला पैगंबर तो अगली कौम का इम्तहान होता है और अगली कौम की जो रिक्वायरमेंट होती है और जो उसका दौर होता है वो उस लिहाज से शरीयत और उन सारी चीजों को लेकर आता है। तो उन्होंने कहा कि क्यों वही सब कुछ क्यों नहीं दिया गया, उन्होंने कहा कि ये तो दोनों जादूगर हैं जो एक दूसरे की मदद करते हैं, यानी मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम, ये दोनों जादूगर हैं जो एक दूसरे की मदद करते हैं, और कहा कि हम किसी को नहीं मानते। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कहो अच्छा तो लाओ अल्लाह की तरफ से कोई किताब जो इन दोनों से ज्यादा हदायत बख्शने वाली हो अगर तुम सच्चे हो,
मैं तो उसी की फिर पैरवी करूंगा। अगर वो तुम्हारा ये मुतालबा पूरा नहीं करते तो समझ लो कि ये अपनी ख्वाहिशात के पैरों हैं, और उस शख्स से बढ़कर कौन गुमराह होगा जो खुदाई हदायत के बगैर बस अपनी ख्वाहिशात की पैरवी करे। अल्लाह ऐसे जालिमों को हर किस हदायत नहीं बख्शता, और नसीहत की बात पे दर पे हम उन्हें पहुंचा चुके हैं ताकि वो गफलत से बेदार हों। जिन लोगों को इससे पहले हमने किताब दी वो इस कुरान पर ईमान लाए हैं, और जब ये उनको सुनाया जाता है, अब इसके पस मंजर में एक वाकया है कि 20 के करीब जब हबशा में हिजरत करके लोग गए ना, तो वहां से फिर 20 के करीब जो ईसाई थे वो सही तरह तहकीक करने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए तो आपने उनको दावत दी, ईमान उनके सामने पेश किया तो वो मुसलमान हो गए। तो अब जब वो मुसलमान हो गए तो उन्होंने जब वो वहां से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस से बाहर निकले तो वहां जो मुशरिकीन मक्का थे उन्होंने बड़ा मजाक उड़ाया। उन्होंने कहा लो तुम तो आए थे वहां से तहकीक करने, तुम्हारे वहां के लोगों ने तुम्हें इसलिए भेजा था कि जाओ जरा रिसर्च करके आओ, और तो ये तुमने क्या किया, तुम तो खुद मुसलमान हो गए, ये तो तुमने बड़ा गलत काम किया। अभी उस वाक्य का हवाला है, और इसकी तशरीह में भी मुफस्सरीन जो है ना उनको बहुत वो एक इश्तबाह हुआ, मुश्किल हुई, और अल्लाह ताला हमें भी तौफीक दे यहाँ पे ये जो कुरान के मुश्किल मकामात होते हैं ना उनके लिए तो अल्लाह से खास ही तौफीक मांग लेनी चाहिए। तो अब आप जरा उन्हीं जो हबशा से जो लोग आए थे जरा उन्हीं को जहन में रख के देखें कि वो किस दिल में किस इरादे के साथ मक्का आए होंगे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने वो किस कैफियत के साथ आए होंगे, उनके दिल में क्या बात हो। एक तो बात ये हो सकती है कि वो इसलिए आए हों कि तनकीद और जो है वो एक अपनी जो मुखासमत झगड़ा और मनफियत के साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस आए हों, एक सूरत हाल ये हो सकती है। और ये हो सकती है कि उन्होंने कहा यार ये वाकई क्या, हमारे तो बाप दादा ने ऐसे ही कहा कि ईसा जो है वो अल्लाह के बेटे हैं, और ये आपको पता है हबशा के दरबार में क्या हुआ था, वहां पे सूरह मरियम ही तो पढ़ के सुनाई गई थी ना, और उसमें जब उन्होंने पढ़ के सुनाई तो जो हबशा का बादशाह था नजाशी वो तो उसकी आंखों से आंसू बहने लग गए, और उसने जमीन से तिनका उठा के कहा कि जो कुछ तुम बयान कर रहे हो ईसा अलैहिस्सलाम एक तिनका बराबर भी इससे ज्यादा नहीं थे। और फिर जो यहाँ से हिजरत करके जो लोग गए थे, क्योंकि मक्का से उन्होंने एक वफद पीछे भेजा था कि हमारे लोग भाग के आ गए हम हमें वापिस कर दें, तो उन्होंने कहा कि मैं हरगिज भी ऐसे लोगों को वापिस नहीं भेजूंगा। तो आप देखें एक माइंड सेट ये है कि वो जो 20 लोग वहां से चले वो वाकई ना परेशान हो गए कि यार हम कई सारी जिंदगी गलत ही तो नहीं करते रहे, और सही बात क्या है, फिर हक क्या है, हक को चलो चल के जरा देख के आए पूछ के आए वो क्या बात है जिसके बारे में ये कह रहे हैं कि ये पैगंबर हैं जिन्होंने पैगंबर हमारे इलाके में मबूस हुए हैं और वो ये बातें करते हैं। तो वो पूरे खुलूस से वाकईतन तहकीक करने आए, लाइक आप कहती हैं कि हमने यहाँ दौरे कुरान लेना है, फिर आप कहते हैं पता नहीं फलां जगह भी हो रहा है फलां जगह भी हो रहा है, 10-12 जगह 15-20 जगह बड़े बड़े दौरे कुरान फैसलाबाद के अंदर हो रहे हैं, चलो जरा जाके बैठूं मैं जरा हर एक की जाके सुनूं मैं देखूं तो भला सही तरीन बात कहाँ पे की जा रही है, सही तर्ज अमल सही राह अमल कहाँ पे पेश की जा रही है। तो जितना आप खुलूस के साथ ये सारी रिसर्च करेंगी अल्लाह ताला की रहमत के साथ आप उतना ही सही तरीन जगह पे पहुंच जाएंगी। तो उन्होंने कहा कि जब उनको सुनाया जाता है, जब वो कुरान सुनाया जाता है तो वो कहते हैं कि हम इस पर ईमान लाए, ये तो वाकई हमारा हक है हमारे रब की तरफ से, इन्ना कुन्ना मिन कबल ही मुस्लिमीन। अब ये बात इस बात पे लोगों को ये हुआ कि वो पहले कैसे मुसलमान थे, वो तो पहले ईसाई थे, उन्होंने ये बात कैसे कही कि हम तो पहले ही मुसलमान थे। अगर अल्लाह ताला ने आपको मुख्तलिफ मसालक में पैदा किया, मुख्तलिफ फिरकों में पैदा किया, ठीक है, तो अल्लाह से आपको बहुत सच्चा प्यार है और आप वाकई अपने रब से बहुत प्यार करती हैं,
और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी बहुत ही ज्यादा मोहब्बत है और आप वाकई रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो रास्ता है उस रास्ते पर चलना चाहती हैं। और जहां आपने आंखें खोली, लेकिन जब आपने आंख खोली तो दीन आप तक पहुंचा वही जिसपे आपने अपने वालिदैन को चलते देखा, कितने लोगों को चलते देखा, लेकिन आपके अपने अंदर की कैफियत ये थी कि रसूमात वही तो चाहे गलत हो चाहे सही हो, मगर अपने आबा को करते देखा, मगर आप कराती उसको बड़े खुलूस से हैं, खालसतन लिल्लाह कर रखती है। देखिये अमल के कबूल होने की दो शरायत हैं, एक ये कि वो खालस हो अल्लाह के लिए और दूसरा ये कि उसके ऊपर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मोहर है आपकी शरीयत की मोहर भी हो, तब वो अमल काबिले कबूल होगा। कितने बेखलूस से आपने अमल किया है मगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है तो अल्लाह के यहाँ कबूल नहीं, और आपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित एक बिल्कुल ठीक मुस्तनद अमल किया है मगर आपने वो खालिस अल्लाह के लिए नहीं किया, उसमें आपकी रियाकारी आ गई, तब भी वो अमल काबिले कबूल नहीं है। तो आप उसमें अमल कर रही हैं बड़े खुलूस, तो खुलूस पहली चीज है जो दिल के अंदर मौजूद होना चाहिए। अगर वो मौजूद है और फिर आपको ये पता चलता है, आप कहीं से पढ़ती हैं या कुरान खोलती हैं या कोई लेक्चर सुनती हैं तो आपको पता चलता है ये अमल तो ठीक नहीं है जो आप करते हैं, मेरे घर में हो रहा है, तो आप चूंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत और सैयदना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खालिस हैं तो आपको उस अमल को ठीक करने में कोई दुश्वारी नहीं होगी, आप बदल जाएंगी, आपकी जिंदगी बदलेगी, ना सिर्फ बदलेगी बल्कि आप अपने घर वालों को भी बदलेगी। जब हक मिलेगा जहां से मिलेगा आप उसकी तरफ बढ़ेंगी और उसको कबूल करेंगी खा कहीं से। इसी चीज को उन्होंने कहा आप तो पहले ही मुसलमान थे, अब वो जो पहले जो कुछ कर रहे थे यही वजह है कि जो लोग पहले जो है वो मुखलिस थे, यहूदी थे या ईसाई थे या जिस भी उस पे थे, जब वो इस्लाम ले आए तो अल्लाह ताला के हाँ उनको दोहरे अजर, इसी में हदीस लिखी हुई है कि अल्लाह उन्हें दोहरा अजर देगा और उनके वो अमाल भी जाया नहीं करेगा जो इससे पहले वो करते थे, हालांकि वो अगरचे वो शरीयत से देखे साबित नहीं थे, लेकिन चूंकि उन्होंने कोई मुतस्सिबाना उनका रवैया नहीं है, कोई रेजिस्टेंस उनके अंदर नहीं आई कि नेक बात को पता चला, ठीक बात का पता चला, इसे हमारे यहाँ ये बात हम कहते होते हैं कि इसके अंदर कबूलियत है, तो कबूलियत होनी चाहिए। कबूलियत होगी तो अपनी जमात बदलनी पड़े, अपनी पार्टी बदलनी पड़े, अपना ग्रोह बदलना पड़े, अपना पूरा दायरेकार बदल देना पड़े, मगर जहां हक मिला वहां उस हक की तरफ मुतवज्जो हो गए तो हक तक पहुंचने में हमें फिर कोई दुश्वारी नहीं है। ये वो लोग हैं अल्लाह ताला कहते हैं उलाइका युताउना अजरहुम मर्रतैनि, कि इन्हें दो बार अजर दिया जाएगा उस साबित कदमी के बदले जो उन्होंने दिखाई, वो बुराई को भलाई से दफा करते हैं और जो रिस्क हमने उन्हें दिया है उसमें से खर्च करते हैं। ये सिफात आप देखेंगी कि कोई बहुत दीनदार नहीं है, कोई बहुत बापर्दा नहीं है, और तो मतलब बजाहिर आपको लगेगा कि ये तो बड़ा एक दुनियादार सा इंसान है, मगर आपको ये खूबियां उसमें भी नजर आएंगी। वो अपनी तबीयत और सृष्ट में एक साले इंसान होगा, उसे बुराई पसंद नहीं होगी और वो भलाई की तरफ मुतवज्जो होता होगा, वो नेक कामों की तरफ मुतवज्जो होगा, वो नेक राहों पे पैसा खर्च करता होगा। तो ऐसे फर्द को जब इस राह की तरफ इस राह का निशान मिलता है ना तो उसे इधर आने में कोई दुश्वारी नहीं होती क्योंकि उसके अपने अंदर वो खैर और भलाई पहले से मौजूद होती है। जब उन्होंने वो बेहूदा बात सुनी, यानी जब वो निकले वहां से और लोगों ने कहा कि ये तुमने क्या किया, तुम्हारे पीछे तो लोगों ने तुम्हें भेजा था कि तुम जाके तहकीक कर जाओ मगर तुम तो खुद मुसलमान हो गए, तो वो ये कह के किनारा कश हो गए कि लना आमालुना वलकुम आमालुकुम, हमारे आमाल हमारे लिए हैं और तुम्हारे आमाल तुम्हारे लिए, सलाम अलैकुम तुम पर सलामती हो, ला नब्तगिल जाहिलीन और हम तो जाहिलों की तरह से बिहेव नहीं करना चाहते, इन्नका ला तहदी। इसके बाद अल्लाह ताला ने ये बहुत बड़ी आयत ये उतारी कि ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेशक आप नहीं हदायत दे सकते मन अहबबता उसको जिससे आप मोहब्बत करते हो, वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशाउ, लेकिन अल्लाह हदायत देता है जिसको चाहता है। तो अल्लाह ताला ने हदायत देने का जो अमल है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी की पावर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी इसकी मिली। लोग कहते हैं कि हम अल्लाह के नबी के पास जाएंगे और बस अल्लाह के नबी नजर डालेंगे और हमारे दिल बदल जाएंगे,
ऐसे नहीं होता। हम तो इसे हज के बाब में यूं पढ़ाते हैं कि हज करने जाने से पहले लोगों का ये ख्याल होता है कि जब हम हाजी का एहराम बांध लेके और चले जाएंगे वहां, तो फिर हम बड़े नेक हो जाएंगे और बड़ी नेकी वाला हज करके आएंगे, लेकिन ऐसा नहीं होता। तो हदायत जो है वो उसको मिलेगी जो खुद इस चीज की तलब करेगा। पैगम्बर खुदा को भी इस चीज का इख्तियार नहीं दिया गया कि मौलाना ने इसके बारे में लिखा हुआ है कि अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगरचे दिली ख्वाहिश तो हर बंदा खुदा को राह रास्त पर लाने की थी, लेकिन सबसे बढ़कर अगर किसी शख्स का कुफर पर खात्मा आपको शाक हो सकता था, और जाती मोहब्बत और ताल्लुक की बिना पर सबसे ज्यादा किसी शख्स की हदायत के आप आर्जुमंद हो सकते थे, तो वो अबू तालिब थे। लेकिन जब उनको भी हदायत देने पर आप कादिर ना हुए, तो ये बात बिल्कुल जाहिर है कि हदायत बख्शना किसी के काम, किसी के इख्तियार में नहीं है। तो जैसे आप देखेंगे हम अपनी बेटी को कुरान इंस्टीट्यूट हम कहते हैं दाखिल कराना है, तो दिल में हमारे ये होता है कि कुरान इंस्टीट्यूट में दाखिल हो गई तो इसे हदायत मिल जाएगी। बहुत अच्छी बात है, बेहतरीन नियत है और बेस्ट एफर्ट है जो हम बच्चे के लिए कर सकते हैं, मगर हदायत उदो ही मिलनी जो उन्हें आप मंगनी। 2.5 साल पढ़ के, 3 साल पढ़ के, 5-5 साल इदारे के माहौल में रह रह के भी हिदायत को नहीं मिलती। वही तर्ज फिक्र रहता है, वही चलन रहता है, ना कपड़े बदलते, ना हाल हुलिया बदलता, ना दिमागों की सोचें बदलती, ना हरकतें बदलती। वो किसकी बदलेगी? जिसने खुद हदायत मांगी हो, और जिसे फिर अल्लाह ताला हदायत दे देगा तो वो अलबत्ता फिर उसी माहौल से कशीद करेगा, वही वही बैठ के वही सारा कुछ सीखेगा जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिखाना चाहेंगे। वो कहते हैं अगर हम तुम्हारे साथ इस हदायत की पैरवी को इख्तियार कर लें तो हम अपनी जमीन से उचक लिए जाएंगे, यानी फिर तो हमारा कोई इख्तदार और इख्तियार भी नहीं रहेगा। क्या ये वाक्या नहीं है कि हमने एक पुरअमन हरम को इनके लिए जाए कयाम बनाया, जिसकी तरफ हर तरह के सम्राट खींचे चले आते हैं हमारी तरफ से रिस्क के तौर पर, मगर इनमें से अक्सर लोग जानते नहीं हैं। और कितनी ही ऐसी बस्तियां हम तबाह कर चुके हैं जिनके लोग अपनी मईशत पर इतरा गए थे, तो देख लो कि वो इनके मस्कन पड़े हुए हैं जिनमें इनके बाद कम ही कोई बसा है, आखिरकार हम ही बारिश होकर रहे। और तेरा रब बस्तियों को हलाक करने वाला ना था जब तक कि इनके मरकज में एक रसूल न भेज देता जो इनको हमारी आयात सुनाता, और हम बस्तियों को हलाक करने वाले ना थे जबकि इनके रहने वाले जालिमों। तुम लोगों को जो कुछ भी दिया गया है वो महज दुनिया की जिंदगी का सामान और उसकी जीनत है, और जो कुछ अल्लाह के पास है वो इससे बेहतर और बाकी तर है। क्या तुम अकल से काम नहीं लेते? भला वो शख्स जिससे हमने अच्छा वादा किया हो और वो उसे पाने वाला हो, कभी उस शख्स की तरह हो सकता है? यानी एक शख्स वो है जो ईमान लाया और अल्लाह ने उससे आखरत के वादे किए हैं, उसने अपनी जिंदगी को अल्लाह के लिए बेच दिया, तो अल्लाह के हाँ उसके लिए वादा ये है कि अब उसे आखरत में अल्लाह ताला बेहतरीन जन्नतें अता करेगा। तो जाहिर है कि उसे दुनिया में वो सब कुछ नहीं होगा, लेकिन अल्लाह ताला कहते हैं कि वो उसकी तरह हो सकता है जिसे हमने सिर्फ हयात दुनिया का सामान दिया हो और फिर वो क्यामत के रोज सजा के लिए पेश किया जाने वाला हो। यानी अंजाम, किसी भी कहानी का अंजाम असल बात होती है। आप नावल पढ़ती है तो आप सबसे ज्यादा आपको ये होता है कि उसका एंड क्या हुआ, बाज़ुकात पूरी कहानी का आखिरी एक टर्न ऐसा आता है कि नॉवल का एंड, अफसाने का, कहानी का, ड्रामे का जो एंड आता है तो वो बिल्कुल ही सारा कुछ ही बदल जाता है। तो इंसानों की कहानियां भी, हम, मैं और आप जो है ना, हम एक दूसरे का हाल देखते हैं, ये आजकल क्या कर रही है, दोस्त जो रिश्तेदार होते हैं ना वो माजी नहीं छोड़ते, मगर अल्लाह रब्बुल इज्जत मुस्तकबिल देखता है कि ये इसका अंजाम क्या होगा। और अल्लाह अंजाम बखैर करे कि दुनिया तो मिल गई मगर क्यामत के रोज अगर सजा मिले इसके साथ तो अल्लाह ताला हमें अपनी पनाह में रखे। और भूल ना जाए ये लोग उस दिन को जबकि वो इनको पुकारेगा और पूछेगा कहाँ है मेरे वो शरीक जिनका तुम गुमान रखते थे, ये कौल जिन पर चश्मा होगा वो कहेंगे ऐ हमारे रब बेशक यही लोग हैं जिनको हमने गुमराह किया था, इन्हें हमने इसी तरह गुमराह किया जैसे हम खुद गुमराह हुए। हम आपके सामने बरात का इजहार करते हैं। यहाँ से ये जाहिर हो रहा है कि ये वो शयातीन जिन्नों इंस हैं जिन्होंने दुनिया के अंदर अपने आप को पेश ऐसे किया कि वो अल्लाह ताला के जैसे शरीक, और
सिराते मुस्तकीम को छोड़ के उन्होंने गलत रास्ते इख्तियार किए। ऐसे लोगों को खा किसी ने इला या रब कहा हो या ना कहा हो, बहरहाल जब उनकी अतात और पैरवी उसी तरह की गई जैसे कि खुदा की होनी चाहिए, तो इसका मतलब यही है कि उन्हें लाजमन अल्लाह की खुदाई में शरीक किया गया। तो वो कहते हैं कि हम अब वो क्यामत के दिन क्या कहेंगे, वो कहेंगे हम तो तबर्रना इलैक, हम इनसे बरी हैं। माँ कान या ना याबुदून, ये कौन सा हमारी, सिर्फ हमारी इबादत करते, इन्हें तो जो कोई मिल जाता था जिसके पीछे चाहते थे लग जाते थे। फिर इनसे कहा जाएगा कि पुकारो अपने ठहराए हुए शरीकों को, ये उन्हें पुकारेंगे मगर इन्हें इसका कोई जवाब ना देंगे, ये लोग अजाब देख लेंगे। काश ये हदायत इख्तियार करने वाले होते और फरामोश न करें ये लोग वो दिन जबकि वो इनको पुकारेगा और पूछेगा जो रसूल भेजे गए थे उन्हें तुमने क्या जवाब दिया था। उस वक्त कोई जवाब इनको ना सूझेगा और ना ये आपस में एक दूसरे ही से पूछ सकेंगे। अलबत्ता जिसने आज तौबा कर ली और ईमान ले आया और नेक अमल किए वही ये तवक्को कर सकता है कि वही फलाह पाने वालों में से होगा। तेरा रब पैदा करता है जो कुछ चाहता है, वो खुद ही अपने काम के लिए चुन लेता है। ये इंतखाब इन लोगों का करने का काम नहीं है। अल्लाह पाक है बहुत बाला बरतर है उस शिर्क से जो ये लोग करते हैं। तेरा रब जानता है जो कुछ ये दिलों में छुपाए हुए हैं और जो कुछ ये जाहिर करते हैं। वही एक अल्लाह है जिसके सिवा कोई इबादत का मुस्तहिक नहीं, उसी के लिए हमद है दुनिया में भी और आखरत में भी। फरमा रवाई उसी की है और उसी की तरफ तुम सब पलटाए जाने वाले हो। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कहो, कभी तुमने गौर किया अगर अल्लाह क्यामत तक तुम पर हमेशा के लिए रात तारी कर दे तो अल्लाह के सिवा वो कौन सा माबूद है जो तुम्हें रोशनी ला कर दे। कुल अरअयतुम इन जअलल्लाहु अलैकुमुन नहारा सरमदन, कह दो कभी तुमने गौर किया कि अगर अल्लाह तुम्हारे ऊपर दिन ले आए हमेशा के लिए इला यौमिल कियामत, कियामत के दिन तक, मन इलाहुन गैरुल्लाहि, कौन होगा अल्लाह के अलावा इलाह, या अतीकुम बिललिन, जो ले आए तुम्हारे लिए एक रात, दस को नो नफी, जिसमें तुम सुकून हासिल करो। अफला तुबसिरून, तो क्या तुम सबक नहीं सीखते। वमिन रहमतिही, उसकी रहमत से है कि उसने तुम्हारे लिए रात और दिन बनाए ताकि तुम रात में सुकून हासिल करो और दिन को अपने रब का फजल तलाश करो, शायद कि तुम शुक्रगुजार बनो। याद रखें ये लोग वो दिन जबकि वो इन्हें पुकारेगा फिर पूछेगा कहाँ है मेरे वो शरीक जिनका तुम गुमान रखते थे, और हम हर उम्मत में से एक गवाह निकाल लाएंगे, फिर कहेंगे कि लाओ अब अपनी दलील। उस वक्त इन्हें मालूम हो जाएगा कि हक अल्लाह की तरफ है और गुम हो जाएंगे इनके वो सारे झूठ जो उन्होंने घर रखे थे। ये एक वाकया है कि कारून मूसा अलैहिस्सलाम की कौम का एक शख्स था और आपको पता है वो उसका वजीर खजाना था और हारून की जो पूरी बादशाहत है उसमें मालो दौलत को स्टेटस को बड़ी अहमियत थी और पैसा जमा करना और सोना जमा करना ये सब उस कल्चर था वहां का। तो ये जो कारून है ये वहां का वजीर खजाना था, वो अपनी कौम की तरह के खिलाफ सरकश हो गया था। कारून जो है वो बुनियादी तौर पर बनी इसराइल से था लेकिन वो फिराउन का हम ख्याल था, जो तर्ज हयात वो सिखा रहा था ना कारून ने वही तर्ज हयात कबूल किया था और उसी के पीछे था। तो अल्लाह ताला ने कहा है कि उसने क्या किया था, उसने अपनी कौम से बगावत की थी। तो बनी इसराइल की कौम का चूंकि मकसद हयात ये नहीं था ना, तो इनकी हमने उसको इतने खजाने दे रखे थे क्योंकि कुंजियां ताकतवर आदमियों की एक जमात मुश्किल से उठा सकती थी। एक दफा जब उनकी कौम के लोगों ने उससे कहा कि फूल ना जा, ला तफरह इन्नल्लाह ला युहिब्बुल फरीहीन, कि बेशक अल्लाह ताला फखर करने वालों को, खुश होने वालों को, फूलने वालों को पसंद नहीं करता। वब्तगी फी मा आताकल्लाहु दारल आखिरत, और जो माल अल्लाह ने तुझे दिया है इससे आखिरत का घर बनाने की फिक्र कर। वला तंसा नसीबक मिन दुनिया, और दुनिया में से भी अपना हिस्सा फरामोश न कर, एहसान कर जिस तरह अल्लाह ने तेरे साथ एहसान किया है, और जमीन में फसाद बर्पा करने की कोशिश न कर, अल्लाह मुफसिदों को पसंद नहीं करता। तो उसने कहा इन्नमा उतीतुहु अला इल्मिन इंदी, उसने क्या जवाब दिया, ये तो मुझे मेरे इल्म की वजह से दिया गया है।
तो आप देखिए इस किस्से में कितना बड़ा ये एक इंसानों का गुमान अल्लाह ताला ने इसको तोड़ा है, इसको खत्म किया है। ये जो कितना जो है वो एक तसव्वुर जो मशहूर है कि जो जिसके पास पैसा होता है ना, जिसका कारोबार चलता है वो कामयाब है, तो वो कहते हैं कि क्या जिनके जिनके घर दाने हैं क्या मुहावरा है, उन्होंने कमले भी सियाने है ना। तो कि वो जो बजाहिर एक कमला इंसान है, पागल इंसान है, मगर चूंकि उसके घर में माल दौलत की कसरत है, इसलिए वो भी उसको भी आम लोग हैं वो सियाना ही समझेंगे। तो यहाँ ये तसव्वुर अल्लाह ताला ने बताया कि जो माल और दौलत मुझे और आपको हासिल है, अगर हम कोई कोशिश करते हैं, अगर कोई कारोबार, कोई दो कारोबार, कोई नौकरियां, जो भी एफर्ट की जाए, उसके बाद जो रिस्क भी हासिल होता है वो अल्लाह ताला की तरफ से अता होती है, वो मेरी और आपकी कोशिश वाला कोई ख्याल जो है वो नहीं रखा जा सकता। कारून का ये ख्याल था, ये कारूनी तर्ज अमल है। और आप बड़े बड़े जो बिजनेसमैन है उनसे पूछ के देखें, फलां स्कीम आई मैंने उसमें इतना लगाया, वो अभी शुरू हुआ था, मैंने उसमें इतने का मैंने प्लॉट ले लिया, फिर मैंने उसको इतने का बेचा, मैंने इतना पैसा कमाया, इस फलां में मैंने इन्वेस्टमेंट की, और फिर मैंने ऐसे कोशिश की, और मैंने इतना मैंने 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 उनकी सारी कहानियां सुनी ना, तो वो मैंने मैंने के गिर्द घूमती होंगी। और यही वो चीज है कि उसने कहा मुझे तो मेरी मेरी एक्सपर्टी की वजह से, मेरे इल्म की वजह से, मेरी कोशिश की वजह से मुझे ये सारा माल जो है वो दिया गया। अवलम यअलम, अल्लाह तआला कहते हैं उसे पता नहीं था, अन्नल्लाह कद अहलका मिन कब्लिही मिनल कुरूनी, अल्लाह तआला ने उससे पहले कितनी कौमों को हलाक किया, मन हुआ अशद्दु मिनहु कुव्वतन व अक्सरु जमअ, जो उससे ज्यादा थी अपनी कुव्वत में भी और जमात में भी उससे ज्यादा थी, वला यसअलु अन ज़ुनूबिहिमुल मुजरिमून, और जो मुजरिम होते हैं ना उनसे उनके गुनाह पूछे नहीं जाते। जब सजा के फैसले आ जाते हैं तो फिर अदालतें अल्लाह ताला नहीं लगाता कि आओ जरा पहले बताओ तुम्हारे कितने गुनाह किए, कौन कौन से थे। अब एक रोज अपनी कौम के सामने पूरे ठाट से निकला। एक तो देखें कानून खुद है ना, और उसके तर्ज अमल में से हमने क्या सीखा, यानी जो माल भी हमें हासिल हो हम उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करें और उसी की तरफ से अपनी कोशिश की कामयाबी का जो शुक्र है वो उसी के ऊपर रखें, उसी का शुक्र अदा करें। अब जो दौलतमंद को देख ले तो लोगों के दो ग्रोह बन जाते हैं, उन दो ग्रोहों के बारे में कि एक रोज वो अपनी कौम के सामने पूरे ठाट से निकला, तो जो लोग कौल अल्लज़ीना युरीदून अल हयात दुनिया, वो लोग जो हयात दुनिया चाहते थे, उन्होंने कहा या लैता लना मिस्लमा उदिया कारूना, हाय हमें ऐसे क्यों ना दिया गया जैसा कारून को दिया गया है, इन्नहु लज़ू हज़्ज़िन अज़ीम, बेशक उसे तो बड़ा बड़ी किस्मत अच्छी है उसकी, है ना, बड़ी सी शादी हुई लड़की की, और हम कहते हैं कि ये मेरी दोस्त के ला शादी देखो, इतने कपड़े उसने बनाए, इतना उसका इतने का उसका वेडिंग ड्रेस, और ये उसको शादी में उसके माँ बाप ने दिया और इतना कुछ दिया, तो अब वो उसको देख के हम कहते हैं ये तो इतना हो लजू हसन अजीम, ये तो बड़ी ऊंची किस्मत वाली है, इसको तो बड़ा आला हिस्सा मिला है। वो कॉल, अब ये जवाब देख, ये वाला तबसरा और ये सोच किन लोगों की है, उन लोगों की जो आखिरत चाहते ही नहीं है, जो दुनिया ही चाहते हैं, बिल्कुल ये दुनिया की चकाचौंध और यही सारा कुछ है। वकौल अल्लज़ीना उतुल इल्मा, अब देखिए इल्म वालों ने क्या कहा, उन्होंने कहा वही लको तबाही है तुम्हारे लिए, सवाबुल्लाही खैरुल लिमन आमना व अमिला सालिहा, और अल्लाह के पास जो सवाब है वही बेहतर है ईमान और अमले सवाले करने वालों के लिए, वला युलक्काहा इल्लस साबिरून, और वो नहीं ये दौलत नहीं मिलती मगर बस सबर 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 करने वालों के लिए। आखिरकार हमने उसे और उसके घर को जमीन में धंसा दिया, फिर कोई उसके हामियों का ग्रोह न था जो उसके मुकाबले में उसकी मदद को आता, और ना वो खुद ही अपनी मदद कर सकता। बजाहर आप देखें दुनिया का आगे करके ताकतवर तरीन जर्नैलों में नाम आ जाए, जब हम जर्नैली में हों और इतनी पावर में हों कि दुनिया के ताकतवर तरीन जर्नैलों में पता नहीं किस नंबर पे नाम आ जाए, लेकिन फिर अल्लाह जर्नैलियां वापस लेता है, मामले खत्म होते हैं, बुढ़ापे और बीमारी ऐसी कि दुनिया में वो कहते हैं 1,00,000
में से किसी एक को वो वाली बीमारी लगती है, ऐसी बीमारी लगा देते हैं जिसका इलाज ही पूरी दुनिया में। तो ये जो खसफ ना है ना कि हम उसको फखसफ ना भी वबिदार हिल अर्ज, कि हमने उसको और उसके घर को जमीन में धंसा दिया और फिर कोई उसका हामियों का ग्रोह ना था जो जाता और उसकी मदद करता और कोई उसके उसकी हमायत करता। अब वही लोग जो कल उसकी मंजिलत की तमन्ना कर रहे थे वो कहने लगे, यानी अब उसका अंजाम देखा तो अब क्या कहने लगे कि वही का अन्ना हुआ हो यब्सुतुर रिज़्क़ा, कि हाय अल्लाह तो अल्लाह है जो अपने बंदों में से, हम भूल गए थे कि अल्लाह अपने बंदों में से जिसका रिस्क चाहता है मुशाहदा करता है, जिसे चाहता है नफातुल्ला देता है। अगर अल्लाह ने हम पर एहसान न किया होता तो हमें भी जमीन में धसा दिया होता। वही का अन्ना हो ला युफ्लिहुल काफिरून, हाय अफसोस के काफिर तो कभी फलाह नहीं पाया करते। वो आखिरत का घर तो हम उन लोगों के लिए मखसूस कर देंगे जो जमीन में अपनी बड़ाई नहीं चाहते और ना फसाद करना चाहते हैं, और उससे बेहतर भलाई है जो और उसके लिए बेहतर भलाई है जो बुराई लेकर आए, तो बुराइयां करने वालों को वैसा ही बदला मिलेगा जैसे वो अमल करते रहे हैं। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यकीन जानो कि जिसने ये कुरान तुम पर फर्ज किया है वो तुम्हें एक बेहतरीन अंजाम को पहुंचाने वाला है। इन लोगों से कहो कि मेरा रब खूब जानता है कि हदायत लेकर कौन आया है और खुली गुमराही में कौन मुब्तला है। तुम इस बात के हक के जिम्मेदार न थे कि तुम पर किताब नाजिल की जाए, ये तो महज तुम्हारे रब की मेहरबानी से तुम पर नाजिल हुई है। फला तकूनन्ना ज़हीरन लिल्मुजरिमीन। अब ये सूरत कसस है ना, तो इसके आखिर में देखिए, जब उन्होंने वो मारा था, जब मुक्का मारा और वो शख्स जो है वो मर गया, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने भी क्या कहा था, फलन अकूना ज़हीरन लिल्मुजरिमीन। यहाँ अब सब मुसलमानों को अल्लाह ताला मुखातिब करके क्या हदायत दे रहे हैं कि फला तकूनन्ना ज़हीरन लिल्मुजरिमीन। अब वहां पे अगर उसका हाशिया आपने पढ़ा हो, मैंने उसमें कहा था कि आप पढ़ लीजिएगा, तो अगर कोई यानी अदालतों के अंदर एक तो झूठी गवाही देने कोई खड़ा हो गया, तो आप देखें उस झूठी गवाही की डॉक्यूमेंटेशन करने वाला भी ज़हीरन लिल्मुजरिमीन होगा। यानी कारोबार करने वाले बैठे है ना, तो अब कोई जो है वो कहता है मैंने कौन सा जाके झूठी गवाही दी है, मैंने तो सिर्फ उसकी डॉक्यूमेंट तैयार किया था, ये तो मेरा काम है, मैं इसी काम के लिए यहाँ बैठा हूँ। लेकिन कुरान हमें ये सोच देता है कि वो भी ज़हीरन लिल्मुजरिमीन है। तो जब झूठ के पूरे निजाम को जब तक हम अनवॉन्टेड नहीं करार देते ना, और हम में से हर कोई हर ऐसी जगह पर अगर ये वाला किरदार लेके खड़ा हो जाए तो काफराना निजाम को यकीन करें जगह नहीं मिलेगी। हमें अपने ड्यूटियों और अपने मकासद के दरमियान बहुत सारी नौकरियां ऐसी होती हैं जो हमारे मकसद हयात से टकरा रही होती हैं, उसके ऑपोजिट होती है। कई स्कूल नौकरियां ही तब देते हैं जब तक आप उनके दिए हुए ड्रेस कोड के मुताबिक तैयार हो करना है, अगर आप पर्दा करती हैं तो वो नौकरी नहीं देते। और नौकरी चाहिए इसलिए ऐसे स्कूलों में भी नौकरी ले लेते हैं और पर्दे को कॉम्प्रोमाइज कर लिया। तो अब ये हर ऐसी उसको, तो अल्लाह ताला कहते हैं कि ये कुरान जो नाज़िल किया गया है ये तुम पर फर्ज है, और इस कुरान को लेके चलोगे तो बेस्ट तुम्हारा अंजाम है। अल्लाह ताला के लफ्ज हैं, रादुका इला माद, बेहतरीन एंड होगा। वो जो एंड है ना मेरी और आपकी कहानी का, मेरे और आपके अफसाने का, वो एंड की पॉलिसी अल्लाह ताला ने दे दी कि अगर कुरान को लेके चले और काफरों के बिल्कुल, अब देखिए काफरों की मदद कैसे होगी, हम औरतें कैसे काफरों की मदद करती है, अगर हम टाइट्स पहने तो ये किसकी मदद है, ये काफरों की मदद है ना, काफरों के निजाम की मदद है। दरअसल हम उसको दुनिया के अंदर ले आते हैं, अपने माशरे में ले आते हैं, जब हम खुद वो उसी तरह के लिबास पहनने लग जाए, अगर हम उसी तरह के काम करने लग जाए, अगर हम भी वैसे ही रसूमात मनाए, कभी हम कहें कि हमने गोरों की तरह कोई ब्राइडल शॉवर करना है, हमने भी वो पकड़ पकड़ के वो बनानी है, तस्वीरें बनानी है और वीडियोस बनवानी है, और कभी हम कहें कि हमने हिंदुओं की तरह मेहंदियां करनी है, तो हमारी अपनी कोई सकाफत नहीं है, कोई हमारा अपना कोई कल्चर नहीं है, हमारा अपना कोई रंग नहीं है कि हम प्योर वे पे अपनी खुशियों और गमियों को सेलिब्रेट कर सके। तो जब हम करते हैं हिंदुओं की तरह तो हम हिंदुओं के मददगार हो जाते हैं, जब हम सालगिरह मनाते हैं और जब हम जो है वो ब्राइडल शॉवर और शादियों के अंदर और
गोरों वाली रसूमात का इजाफा करते हैं तो हम गोरों के मददगार बन जाते हैं। अल्लाह का हुक्म यह है कि फला तकूनन्ना ज़हीरन लिलकाफिरीन, काफिरों के लिए किसी तरह भी। सिर्फ ये नहीं है कि हम कहीं बड़े कोई बैठे हैं किसी ओहदे पे तो मदद कर रहे हैं, मैं और आप अपनी अपनी जगह, या हम काफिरों के निजाम के मददगार होते हैं या अल्लाह के निजाम के मददगार होते हैं। वला यसुद्दुन्नक अन आयाती, और आयातिल्लाहि बादा इज़ा उन्ज़िलत इलैका, और ना रोके अल्लाह की आयात आपको, और ऐसा कभी ना होने पाए कि अल्लाह की आयात जब तुम पर नाजिल हो तो कफार तुम्हें उनसे बाज रखें। उद्उ इला रब्बिका, अपने रब की तरफ दावत दो। वला तकूनन्ना मिनल मुशरिकीन, और मुशरिकों में से ना हो जाओ। और अल्लाह के साथ किसी दूसरे माबूद को ना पुकारो, उसके सिवा कोई माबूद नहीं है, हर चीज हलाक होने वाली है सिवाय उसकी जात के, फरमा रवाई उसी की है और उसी की तरफ तुम सब पलटाए जाने वाले हो। दस मिनट हुए हैं, 20 मिनट तक। आज हम तीन चीजें सीखेंगे, एक नमाज वितर, एक नमाज तहज्जुद और एक नमाज तरावी। तीन चीजों को इकट्ठा देखेंगे, इनमें क्या मुमासलत है। मैं आपको अहादीस सुनाती हूँ और आपसे मैं पूछूंगी कि क्या मुमासलत है। नबी अकरम वितर की फजीलत है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वितर की सख्त ताकीद फरमाई। हजरत खारजा बिन हुज़ाफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने एक ऐसी नमाज के जरिए तुम्हारी मदद फरमाई जो तुम्हारे लिए सुर्ख ऊँटों से बेहतर है। हमने अर्ज किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौन सी नमाज है? फरमाया वितर, और इसका वक्त इशा की नमाज से तलुए फजर तक है। अबू दाऊद, तिर्मिज़ी, इब्ने माजा और अहमद। और वितर का जो दर्जा है, वो वितर का जो हुक्म है वो सुन्नत, इमाम हम्बल और इमाम मालिक और शाफई के नजदीक वितर सुन्नत है। और हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि वितर नमाज फर्ज की तरह लाजिम नहीं, लेकिन वो सुन्नत है जिसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जारी फरमाया। यानी कि क्या है, सुन्नत मौकदा है। और वितर का वक्त के अंदर ही आ गया है, ईशा की नमाज के बाद तलुए फजर तक वितर का वक्त है। इसके बाद हम देखते हैं वितर की रकातें। वितर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वितर की एक रकात की साबित है, 3, 5, 9 और 11 भी। वितर जो है असल में ताक को कहते हैं ना, तो ताक आधार है। अच्छा, अब इसमें है कि वो वितर रकातें आप पढ़ते कैसे, तीन रकाते, जैसे कि तीन रकाते हैं। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वितर में तीन रकाते पढ़ा करते हैं, और हजरत आयशा से भी यही वाली रवायत है, और हजरत आयशा से 5 वाली भी रवायत है, और कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को वितर की 9 रकातें पढ़ा करते थे, और इनमें से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ 8वीं रकात में बैठते, अल्लाह ताला का जिक्र और दुआ करते, फिर सलाम फेरे बगैर उठ जाते, फिर 9वीं रकात और इसमें बैठकर तशहुद पढ़ते और सलाम फेरते और हमें सुनाते, फिर सलाम के बाद 2 रकातें बैठ कर पढ़ते, इस तरह 11 रकातें पढ़ते। और 11 रकातों की एक और रवायत है, हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वितर में 3 रकातें ना पढ़ो, वितर को मगरिब के मुशाबे ना बनाओ, बल्कि वितर में 5, 7, 9, 11 या इससे ज्यादा रकातें पढ़ो। यानी 3 का भी है, 1 का भी है, और ये अगली रवायत है। अब नबी अकरम अभी जो है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तर्ज अमल जो है वितर में दुआएं करो, क्योंकि किसी सही हदीस से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वितर में दुआएं करो का सबूत नहीं मिलता।
बल्कि जब अजर और कारा ने 70 कारियों को शहीद कर दिया गया था, यानी कि बड़ा कहते हैं कि बम का वक्त, बड़ी मुश्किल का वक्त था, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजाना रात को जो है वो दुआए कनूत पढ़ा करते थे। नाज़ला वो एक ही चीज है, मैं आपको अभी समझाती हूँ। देखिए नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तवातर से पढ़ा करते थे, जब लोगों ने देखा कि आप ये पढ़ते हैं तो वो तवातर से आगे मुंतकिल हो गए, ठीक है। सही हदीस में कहीं नहीं आता। अब उसका तरीका कैसे पढ़नी है, हजरत दुआए कनूत पढ़ने का मौका, इतर की आखिरी रकात में दुआए कनूत रुकू से पहले भी पढ़ी जा सकती है और रुकू के बाद भी। हजरत अनस रजी अल्लाह तआला से पूछा गया कि कनूत रुकू से पहले है या रुकू के बाद, फरमाया हम लोग रुकू से पहले भी कनूत पढ़ा करते थे और बाद भी। इसी तरह हनफिया के नजदीक कनूत का तरीका क्या है कि किरात के बाद अल्लाह अकबर कहकर हाथ उठाए जाए, जैसा कि तकबीर अल्लाह के वक्त उठाए जाती हैं, फिर इसी तरह बांध लिए जाए जैसा कि क़याम के वक्त बांधे जाते हैं, और फिर दुआ कनूत पढ़ी जाए और फिर अल्लाह अकबर कहकर रुकू किया जाए। ये तो एक तरीका हो गया। और दूसरा तरीका हम भी हम्बलिया और शाफिया के नजदीक अल्लाह अकबर कहकर दुआ की तरह हाथ उठाए जाए, फिर अल्लाह अकबर कहकर रुकू किया जाए, नहीं अल्लाह यानी कि क़याम के बाद जो है वो क्या करना है, अल्लाह अकबर कहकर रुकू में चले जाए और फिर रुकू से उठके फिर दुआ की तरह हाथ उठाए जाए और दुआए कनूत पढ़ी जाए और उसके बाद जो है सजदे में चले जाए। ये तरीके, ठीक है। और दुआ तो आती होगी सबको, दुआए कनूत दो दो तरीके बताए आपने, तीसरा और अब आप तीसरी क्यों थे नाश्ता भी कह रही है, मैंने तो ये आज अच्छा बिता की कदा, जिस शख्स के बिता रात को रह जाए वो अगले दिन इसकी कदा कर सकता है। अबू सईद खुदरी से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई शख्स इस हाल में दुआ करे कि उसके बिता रह गए हो या उन्हें भूल गया हो, तो जब वो उसे याद आए उन्हें पढ़ ले, लेकिन बिता एक रात में दो मरतबा नहीं, एक रात में दो मरतबा वितर पढ़े। अब हमने पढ़ा कि वितर जो है उसका टाइम है ईशा के बाद से पहले तक, ठीक है। अब आगे चलते काम पे है तहज्जुद और रात को तहज्जुद पढ़ो, ये तुम्हारे लिए नफिल है, बईद नहीं कि तुम्हारा रब तुम्हें मकाम महमूद पर फाइज कर दे। अब इसकी रकात तहज्जुद की रकात, तहज्जुद की नमाज की रकातों की कम से कम या ज्यादा से ज्यादा की कोई तादाद मुअय्यन नहीं है, वितर की एक रकात से भी तहज्जुद की नमाज हो जाती है। हजरत इब्ने अब्बास से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें रात की नमाज का हुक्म दिया और इसकी तरगीब देते हुए फरमाया कि तुम्हें चाहिए रात की नमाज पढ़ो खाबो एक ही रकात हो, ठीक है। अब ये वितर और तहज्जुद में मुमासलत हो गई, आगे चलते हैं। हाँ क्या करेंगे, कजा जो पढ़ेंगे, मैंने कहा है एक रात में दो मरतबा नहीं है, तो जैसे कि अगर आपने ईशा के बाद आपके रह गए हैं आपने नहीं पढ़े हैं तो आप फजर से पहले पढ़ लें उसको, वो दो मरतबा तो नहीं होंगे, एक मरतबा ही होंगे। नहीं मैं असल में ये कहना चाह रही हूँ कि जैसे कि अगर आपने वितर पढ़ लिए ईशा के बाद, ठीक है, फिर आप जो है अपनी नमाज पढ़ने के लिए तहज्जुद पढ़ने के लिए उठी हैं, तो फिर आप उसको जो है वो बना रही हैं ता, तो फिर वो वितर हो जाएगा, वो दो मरतबा नहीं है,
फिर क्या होगा कि बितर आपने रात को पढ़ ली है तो आप आपके नफिल पढ़ेंगे ठीक है, ये मैं कहना चाह रही हूँ। अच्छा आप यहाँ पे देखें हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईशा की नमाज और तलुअ फजर के दरमियान 11 रकातें पढ़ा करते थे। ईशा की नमाज और फजर की नमाज से पहले 11 रकातें पढ़ा करते थे, हर दो रकातों के बाद सलाम फेरते, आखिर में एक रकात वितर पढ़ते, ठीक है। अच्छा और एक और चीज है, हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान में या गैर रमजान में कभी 11 रकातों से ज्यादा नमाज नहीं पढ़ा करते थे। अब आ जाए तरावी की तरफ, दूसरी रात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ी तो लोग और ज्यादा हो गए, फिर तीसरी या चौथी रात लोग जमा हो गए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाहिद तशरीफ ला आए, जब सुबह हुई तो फरमाया मैंने रात देख लिया था कि तुम लोग जमा हुए हो, लेकिन मुझे सिर्फ एक चीज ने बाहर आने से रोक दिया और वो ये है कि नमाज तुम पर फर्ज ना कर दी जाए, और ये किस्सा रमजान में पेश आया। ठीक है, अब यहाँ से क्या हो गई ये तरावी, ये इसका टाइम भी ईशा के बाद से फजर से पहले तक का टाइम भी और वितर का टाइम भी। अच्छा अब इसकी रकात देखते हैं, आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान या गैर रमजान में 11 रकातों माह वितर से ज्यादा नमाज ना पढ़ा करते थे। हजरत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 रात लोगों को 8 रकात नमाज पढ़ाई, फिर वितर पढ़ाए, और फिर अगली यानी चौथी रात लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतजार किया मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ ना लाए। अब मैं आपसे पूछना चाह रही हूँ कि तीनों नमाजों में मुमासलत क्या है, सिर्फ टाइमिंग टाइमिंग भी रखा दी तो क्या समझ आई इससे, तीनों एक ही चीज है ना, वितर भी आपकी रात की नमाज है और आपकी जो है तहज्जुद है वो भी रात की नमाज है और आपकी तरावी जो है वो भी रात की नमाज है, यानी कि वितर तहज्जुद क़ियामुल्लैल तरावी ये सब एक ही चीज है। आप देखें वितर आपने रात को पढ़ ली है, असल में बस चीज ये देखनी है कि वितर आपने रात को पढ़ ली है तो आप किस लिए पढ़ ली है, एक रवायत में ये मिलता है कि जिसको ये हो कि मैं उठ नहीं सकूंगी तो वो रात को ही पढ़ ले, तो वो रात को पढ़ के सो गई है, अब वो तहज्जुद के लिए उठी है तो क्या करेगी, नफिल पढ़ेगी, अब उसको वो वितर नहीं बनाएगी, ठीक है। और अगर जैसे तरावी है तो ये भी क़ियामुल्लैल ही है, अगर ईशा की नमाज कज़ा हो गई फजर फजर की अज़ान के बाद खुली है तो वितर कब पढ़े जाएंगे, जाहिर है जब आप उसकी ईशा की कज़ा पढ़ेंगे तभी पढ़ेंगे ना उसको, उससे पहले कैसे पढ़ सकती है। अगर वितर में दुआए क़नूत पढ़ना भूल गए हैं तो फिर हम क्या करें। अच्छा मैंने वितर में दुआए क़नूत पढ़ने के जो तरीके बताए सबको समझ आ गए, तरावी में अमूमन मैं देख रही होती हूँ कि वो वितर जो है अगर वो रुकू के बाद वो हाथ उठा के पढ़ा रहे हैं मौलवी साहब तो कितनी औरतें जो पढ़ती नहीं कहती है तो पता नहीं केड़े तरीके नाल पढ़ा रहे कि हम तो नहीं ऐसे पढ़ते हम तो ऐसे पढ़ते हैं, हालांकि देखें दोनों तीनों तरीके अहादीस से साबित है, कोई एक तरीका कोई बताएगा मुझे कौन बताएगा, रुकू से पहले कैसे पढ़ना है, हाथ छोड़ के भी पढ़ जा सकते हैं हाथ बांध के भी पढ़े जा सकते हैं, और रुकू के बाद कैसे है कोई बताए, और हाँ जी हाथ उठाकर। अच्छा ये है अगर वितर में दुआए क़नूत पढ़ना भूल गए तो फिर क्या करें, देखिए दुआ है दुआए क़नूत दुआ है, आप उसको जब आप तशहुद में बैठ के आपको याद आ गया तब पढ़ लें, ठीक है। और अगर
नहीं पढ़ी आपने और ऐसे ही नमाज पढ़ ली, आप जब हाथ उठा के दुआ मांग रही तब पढ़ ली, क्योंकि वो दुआ है, यानी उस दुआ की वजह से वो वितर नहीं बने। हाँ। वितर तो बस रकत है। दुआ की वजह वितर तो रकत है। अहदीस में कहीं आया कि उसमें लाजमी दुआएं करनी पड़े, ये आपका तर्ज अमल था और तवातर के साथ लोगों ने देखा तो लोगों ने उसको तवातर के साथ अपना। अच्छा ये है एक सवाल कि रोजे में ब्रश कर सकते हैं, ब्रश नहीं करें, खाली ब्रश अगर करना चाहें तो कर ले, लेकिन पेस्ट लगा के ना करें और मसवाक की जा सकती है। और फिर एक सवाल है औरत कब्रिस्तान जा सकती है, अब उसके लिए मैं जवाब दूंगी आपको तफसीलन फिर इंशाल्लाह। من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتن الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون. سورة العنكبوت بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم. क्या लोगों ने ये समझ रखा है कि वो बस यूं इतना कहने पर यूं ही छोड़ दिए जाएंगे कि हम ईमान लाए और उनको आजमाया ना जाएगा, हालांकि हम उन सब लोगों की आजमाइश कर चुके हैं जो इनसे पहले गुजर चुके हैं। अब ये आजमाइश जो है ना, ये हमारी और आपकी जिंदगियों का एक लाजमी हिस्सा होगी, लाजम आएगी। सूरतुल अंकबूत जो है ना वो हमें ये बताएगी कि ईमान लाने के बाद भी अल्लाह ताला लाजमन आजमाएंगे और ये देखेंगे कि कौन
जो है वो सच्चा है कौन झूठा है। और ये जो इज्जत जो हालत है ना, ये जहाँ हम इज्जत हैं ये ऐसे नहीं रहेगी, बल्कि अल्लाह ताला जरूर छांटी करेंगे, और छांट के तो जो ईमान वाले हैं वो अलग करेंगे अपनी लिस्ट में, और मुनाफिकीन जो है वो अलग किए जाएंगे। वो खातर जो है वो लोग हैं, चूंकि आगे अब मदीना की तरफ हिजरत होके जानी थी, सूरत अल-अंकबूत भी मक्का के आखिरी दौर की सूरत है, और आजमाइश जो है वो शदीद हो चुकी है। और सूरत हाल ये है कि मुसलमानों का ये हाल है, रहने दो, मुसलमानों का ये हाल है कि जैसे उनके जो है वो आगे पीछे मुसीबतें उतर रही हो, तो ऐसे में अगर आपका माइंड सेट ठीक ना हो, अगर आपको ठीक समझ ना आए, तो आप उस तरह से उसे हासिल भी नहीं कर सकते। कि अल्लाह ताला ने फलयअलमन्नल्लाहुल्लज़ीना सदकू, तो लाजमन ये है कि अल्लाह ये जान ले कि सच्चे कौन है, फलयअलमन्नल्काज़िबीन, और लाजमन वो ताकि वो ये जान ले कि झूठे कौन है। अच्छा, यहाँ सच और झूठ किसको कहा गया है, कौन सी बात है जिसको अल्लाह ने कहा है कि अल्लाह ने लाजमन छांटी करनी है, अल्लाह ताला लाजमन आजमाएगा ताकि वो ये जान ले कि सच्चे कौन है और झूठे कौन। तो सच और झूठ किसको कहा है अल्लाह, ईमान के दावे में। ये जो बात वो कहते हैं ना, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये बात वो सच कह, बात तो सच्ची है, बात यह कि बात तो सच्ची है, अल्लाह के सिवा और कोई इलाह नहीं, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा तो और कोई रसूल आखिरी रसूल है ही नहीं है। बात यह है कि मेरी जिंदगी में भी अल्लाह आखिरी इलाह है, अल्लाह ही इलाह है, और मेरी जिंदगी में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी रसूल आप ही है, ये दावा। बात तो सच्ची है, मगर जो मैं कह रही हूँ तो मेरी जिंदगी उसके अंदर उसके हक में गवाही दे रही है या उसके खिलाफ, तो ये जो बात है ना ये लाजमन होकर रहेगी। अल्लाह को जरूर ये देखना है कि सच्चे कौन है और झूठे कौन, क्या वो लोग जो बुरी हरकतें कर रहे हैं ये समझे बैठे हैं कि वो हमसे बाजी लेके ले जाएंगे। बड़ा गलत हुक्म है जो वो लगा रहे हैं। जो कोई अल्लाह से मिलने की तवक्को रखता हो उसे मालूम होना चाहिए कि अल्लाह का मुकर्रर किया हुआ वक्त आने ही वाला है, अल्लाह सब कुछ सुनता और जानता है, और जो शख्स भी मुजाहिदा करेगा, वमन जाहदा, और जाहदा का जवाब है ये दो, इसके अंदर दो पार्टीज हैं, दो की आपस में कश्मकश। और ये किन दो लोगों की कश्मकश होगी, किन दो पार्टीज की आपस में कश्मकश होगी, ईमान वालों की और वो जिनके ईमान का शऊर और फहम ठीक नहीं है, काफर भी कह लें और मुनाफिकीन भी। मुसलमानों की कश्मकश जो है ना, वो अपने मुसलमानों के दरमियान उन लोगों के साथ उनकी इतनी शदीद रहती है ना जिनका अपना ईमान का शऊर ठीक नहीं होता, उनके साथ होती है। तो अल्लाह ताला ने कहा कि जो कोई ये कश्मकश करेगा और उस कश्मकश में अपने अपने ईमान का सबूत देगा, फइन्नमा युजाहिदु लिनफ्सिही, तो उसके इस मुजाहिदे का फायदा खुद उसी को होगा। अल्लाह ताला तो तमाम जहान वालों से बेनियाज है, यानी अल्लाह को कोई हाजत और कोई जरूरत नहीं है। अल्लाह की जात तो अल्लाह है, कोई उसको माने ना माने, कोई उसकी इबादत करे ना करे, कोई उसका उसकी खातिर लोगों से कश्मकश करे ना करे, अल्लाह की जात तो अल्लाह है और वो तमाम जहान वालों से बेनियाज है। सब भी कुफर करें तो उसकी जो बादशाहत है उसमें कोई कमी वाकया नहीं होती। वल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहाति, वो जो ईमान लाए और नेक अमल करते रहे उनकी बुराइयां हम उनसे दूर कर देंगे और उन्हें उनके बेहतरीन अमाल की जजा देंगे। अल्लाह ने ये नहीं कहा कि वो बुराई उनसे होगी ही नहीं, ईमान और अमले सालेह के साथ ये बात भी रहेगी कि उनसे कुछ ना कुछ गलत, कुछ ना कुछ कम होता रहेगा, मगर अल्लाह ताला उन्हें जजा देंगे, उनकी उसको दूर करते जाएंगे। और जो बेहतरीन अमाल होंगे, ये ईमान लाने के बाद अल्लाह ताला का फार्मूला बिल्कुल चेंज हो जाता है कि फिर उनके बेहतरीन अमाल की जजा उनको दी जाएगी। हमने इंसान को हदायत की है कि वो अपने वालिदैन के साथ नेक सलूक करे, लेकिन अगर वो तुझ पर जोर डाले कि तू मेरे साथ, अब देखिए उस मुजाहिदा की जो डिटेल है ना, अल्लाह ताला उसको समझाएंगे कि वह मन जाहदा क्या है, वमा जाहदा फइन्नमा युजाहिदु लिनफ्सिही, इसको ही अब अल्लाह ताला समझाएंगे। तो देखिए पहली कश्मकशी, पहला जो मुजाहिदा है वो किसके साथ, वालिदैन के साथ, कि वो अगर वो तेरे ऊपर जाहदा, अल्लाह ने वही लफ्ज इस्तेमाल किया है, अगर वो तेरे ऊपर जोर डाले, तेरे साथ मुस्तकिल कश्मकश करें, मुस्तकिल जिदोजहद करें, लितुशरिका बी मा लैसा लका बिही इल्म,
कि तू मेरे साथ किसी ऐसे को शरीक कर जिसका तुझे इल्म नहीं है, फला तुतीउहुमा, तो फिर उनकी अतात ना करो, दोनों की अतात ना करो। इलैया मर्जिउकुम फअनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तअमलून, मेरी ही तरफ तुम्हें लौट कर आना है और फिर मैं तुम्हें बता दूंगा कि तुम क्या करते रहे हो। अब अतात ना करने से मुराद ये है कि जिस पर्टिकुलरली जिस चीज में अल्लाह ताला कह रहे हैं ना कि इसमें शिर्क, वालिदैन जो दबाव डाल रहे हैं कि ये शिर्किया अमल करो, ये इस तरह से काम करो, और ये आप मत कहें, ये हम सारे उनके घरों में ये सारी चीजें चल रही थी। अभी बहू को है ब्याह के लाएंगे और 4 महीने उसको गुजरे होंगे या साल गुजरा है और औलाद नहीं हुई, तो वही जो बड़ी मुसलमान बनी सास अम्मा होगी और वही पूरा पूरा दबाव और पूरा प्रेशर होगा कि चलो मेरे साथ, मैं तुम्हें फलां के पास लेके जाऊं, फलां से दुआ करा के आए और फलां से कोई तदबीर कराए, और वो जो सुकून और सबर और तवक्कुल वाला मामला घरों के अंदर होता है वो नहीं, और फौरन ही ऐसे तरीके तलाश किए जाने शुरू हो जाएंगे। जो ही कोई नौकरी छोड़ के घर बैठेगा, जो ही कोई कारोबार में कोई लॉस होगा, फौरन पता चल जाएगा कि कौन ईमान में कितना है। तो ये कश्मकश तो घर के अंदर ही रहती है, एक बेटा साहिब ईमान है और बाप साहिब ईमान नहीं है। अब बेटा कहेगा मैंने ये काम नहीं करना, मैंने वहां नहीं जाना, मैंने अबू जी इससे नहीं करना, और बाप कहेगा चलो मेरे साथ, चलो तुम करो। तो अल्लाह ताला ने पर्टिकुलरली उस काम में जो शिर्क की तरफ वो बुला रहा है वहां ये कहा कि उसकी अदात ना करो। वैसे जो मारूफ और खिदमत का जो हक बनता है, यानी उनके खाने पानी का बंदोबस्त करना, उनके लिए जो है वो उनके आराम और सुकून का ख्याल रखना, उनकी सेहत का ख्याल रखना, वो बाकी सारी खिदमत जो है बहसियत औलाद बेटे के ऊपर उसी तरह से होगी, वो सब वो करेगा, सिर्फ पर्टिकुलरली उस चीज में जिसमें वो शिर्किया अमल के लिए कह रहे हैं वहां पे अदात नहीं करेगा। और जो लोग ईमान लाएंगे और नेक अमल, अच्छा, और जो लोग ईमान लाएंगे और जिन्होंने नेक अमल किए होंगे उनको हम जरूर सालेहीन में दाखिल करेंगे। लोगों में से कोई ऐसा है जो कहता है कि हम ईमान लाए अल्लाह पर, मगर जब वो अल्लाह के मामले में सताया गया तो उसने लोगों की डाली हुई आजमाइश को अल्लाह के अजाब की तरह समझ लिया। अब ये भी एक मुश्किल आयत है, मगर मौलाना ने इसकी बहुत अच्छी डेफिनेशन लिखी है। उन्होंने लिखा है कि जिस तरह अल्लाह के अजाब से डर कर कुफ्र व मासीयत से बाज आ जाना चाहिए था, ये शख्स बंदों की दी हुई तकलीफों से डर कर ईमान और नेकी से बाज आ गया। ईमान लाने के बाद कुफार की धमकियों और मारपीट और कैद व बंद से जब उसे सबका पेश आया तो उसने समझा कि अल्लाह की दोज़ख तो बस इतनी सी ही होगी और मरने के बाद मैं कुफर की नतीजे में जिससे मुझे सबका होना है, इसलिए अभी तो मैं ये जो नकद इस वक्त जो अजाब मिल रहा है इससे तो बचूं, और वो ईमान के उस दावे से हट जाता है। अल्लाह ने कहा कि वो लोगों की जो डाली हुई आजमाइश थी उसे उसने अल्लाह का अजाब समझ लिया। अब अगर तेरे रब की तरफ से फतह और नुसरत आ गई तो यही शख्स कहेगा कि हम तो तुम्हारे साथ थे, क्या दुनिया वालों के दिलों का हाल अल्लाह को बखूबी मालूम नहीं, और अल्लाह को तो जरूर ये देखना है। फिर दोबारा अल्लाह ताला ने कहा या वहां है कि सच्चा कौन झूठा कौन, या अल्लाह का वाले यालमन्नल्लाहु लजीना आमनु, ताकि वो ये जान ले कि ईमान वाले कौन है, वाले यालमन्नल मुनाफिकीन, और ताकि वो ये जान ले कि मुनाफिक कौन है। ये काफिर लोग ईमान लाने वालों से ये कहते हैं कि तुम हमारे तरीके की पैरवी करो और तुम्हारी खताओं को हम अपने ऊपर ले लेंगे, और उन हालांकि उनकी खताओं में से कुछ भी वो अपने ऊपर लेने वाले नहीं है, वो कतन झूठ बोलते हैं। तो अल्लाह ताला ने ये एक कानून बता दिया कि जो अमल जिसने किया होगा ना, कोई उसकी जगह सजा दुनिया के अंदर भी नहीं भुगत सकता, और अल्लाह ताला के हाँ भी जिसका अमल होगा उसी, यानी जिसने तरगीब दिलाई है उस तरगीब का वबाल उसी पर आएगा, और फिर उस तरगीब के नतीजे में जिसने वो अमल किया तो अमल का जवाब उसी को देना पड़ेगा। हाँ, जरूर वो अपने बोझ उठाएंगे और अपने बोझों के साथ बहुत से दूसरे बोझ भी, और क्यामत के रोज यकीनन इनसे इन इफ्तरा परदाजियों की बासपुरस होगी जो वो करते रहे हैं। हमने नूह अलैहिस्सलाम को उसकी कौम की तरफ भेजा और वो 50 + 1000 बरस उनके दरमियान रहा। अब यहाँ चूंकि अल्लाह ताला ने वो मुजाहिदा बताना है ना, ये वो जो जिद्दोजहद की उन्होंने, अब अपनी कौम के साथ उनकी जो कश्मकश थी हजरत नूह अलैहिस्सलाम की, तो वो 950 साल। अब यहाँ इसमें उन्होंने क्या उनको छोड़ दिया अपनी कौम को,
छोड़ देने का फैसला तो मैं आपको बताऊं, बड़ा मजे का फैसला है, बड़ा आसान। ये फलां जो है ये तो यही है, बस मैंने इससे मिलना ही नहीं, मैं इससे तरफ के ताल्लुक करती हूँ और बस छोड़ के तो हम मिलना जुलना ही छोड़ दें, ना वो मेरे घर आए ना मैं उसके घर जाऊं और बस कहानी खत्म। और मैं फलां से मिलूं मगर मैं इससे नहीं मिलूंगी, तो ये तो फैसला कर लेना बड़ा आसान है। बात तो यही है कि मिला भी जाए मगर उस कश्मकश में ईमान पर इस्तकामत पर भी दिखाई जाए, बल्कि उल्टा दूसरे को उस ईमान के रास्ते की मुसलसल अपने तर्ज अमल से और अपनी जुबान से दावत भी दी जाती है। तो ये 950 साल जो है वो हजरत नूह अलैहि सलाम अपनी कौम को छोड़ के गए नहीं रहे, उनके बीच में वो रोज कभी किसी से बातचीत हो रही है, कभी किसी के साथ डिस्कशन हो रही है, कभी कोई मजाक उड़ा रहा है, और वो जो सूरत हाल होती है वो हर तरफ उनके हर तरफ बरी हुई थी। आखिरकार उन लोगों को तूफान ने घेरा इस हाल में कि वो जालिम थे, फिर नूह अलैहि सलाम को और कश्ती वालों को हमने बचा लिया और उसे दुनिया वालों के लिए निशानी इबरत बना कर रख दिया, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम को भेजा जबकि उसने अपनी कौम से कहा अल्लाह की बंदगी करो और उससे डरो, ये तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम जानो। तुम अल्लाह को छोड़कर जिन्हें पूछ रहे हो वो तो महज बुद्ध हैं और तुम एक झूठ कर रहे हो। दर हकीकत अल्लाह के सिवा जिनकी तुम परस्तिश करते हो वो तुम्हें कोई भी रिस्क देने का इख्तियार नहीं रखते। अल्लाह से रिस्क मांगो और उसी की बंदगी करो और उसी का शुक्र अदा करो और उसी की तरफ तुम पलटाए जाने वाले हो। अगर तुम झुटलाते हो तो तुमसे पहले बहुत सी कौमें झुटला चुकी हैं और रसूल पर साफ साफ पैगाम पहुंचा देने के सिवा और कोई जिम्मेदारी नहीं है। क्या इन लोगों ने कभी देखा ही नहीं कि अल्लाह किस तरह खल्क की इब्तिदा करता है फिर उसका इयादा करता है। इन्ना ज़ालिका अला अल्लाहि यसीर, बेशक अल्लाह के ऊपर बहुत आसान है। कुल कह दो सीरू फिल अर्ज़ी, चल फिर कर देखो जमीन में। फांजुरू कैफा बदा अल खल्का, कैसे वो इब्तिदा करता है खल्क की। तुम मौवाहु युन्शिउन नशअत अल आखिरा, और फिर वो कैसे उसको एक दूसरी बार पैदा करता है। जब तुम चलो फिरो जमीन में तो तुम्हारी रिसर्च और तहकीक ये होनी चाहिए कि किसने पहली बार इस घोड़े को पैदा किया। अब ये बार बार कौन इसको पैदा कर रहा है, इस दरख्त को पहली बार सबसे पहले कहाँ। आप देखिए पाकिस्तान में कई पौधे कभी नहीं नजर आते थे मगर फिर कई ममालिक से इम्पोर्ट हुए तो कई पौधे अब आपको दरख्त सड़कों पर भी लगे नजर आएंगे। तो एक वक्त था कि इस नौयत का पौधा यहाँ पे नहीं होता था, नया पौधा देखें कि किसने पैदा किया। नशअत अल आखिरा, और कौन इसको दोबारा पैदा करेगा। इन्ना अल्लाहु अला कुल्लि शैइन कदीर, युअज्जिबु मन यशाउ व यरहमु मन यशाउ व इलैहि तुक्लबून, और वही वो अजाब देगा जिसको चाहेगा और रहम करेगा जिस पर चाहेगा और उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे। वमा अंतुम बिमुजीज़ीन फिल अर्ज़ी, और तुम उसे जमीन में आजिज कर देने वाले नहीं हो। वला फिस समाई, और ना आसमान में। वला वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि मिन वलीय्यिन वला नसीर, और ना तुम्हारे लिए अल्लाह के अलावा कोई दोस्त और ना कोई मददगार है। वल्लज़ीना कफरू बिआयातिल्लाहि, वो जो अल्लाह की आयतों का इनकार करते हैं। वली कौही, और उसकी मुलाकात का। उलाइका यइसु मिन रहमती, वही लोग हैं जो हमारी रहमत से मायूस हो गए हैं। व उलाइका लहुम अज़ाबुल अलीम, और उनके लिए दर्दनाक अजाब है। फमा काना जवाब कौमिही, तो उनकी कौम का जवाब इसके सिवा कुछ न था। इल्ला अन क़ालु क़त्लूहु, कि इसको कत्ल कर दो। अब हर्रिकूहु, या इसको जला दो। फअंजाहुल्लाहु मिनन्नार, तो अल्लाह ने तो उसे आग से बचा लिया। इन्ना फी ज़ालिका लआयातिल लिक़ौमिन युमिनून, बेशक इसमें निशानियां हैं ईमान लाने वालों के लिए। वक़ाल इन्नमा अत्तख़ज़्तुम मिन दूनिल्लाहि अवसाना, उन्होंने कहा कि तुम तो ने तो बना लिया है अल्लाह के अलावा इन बुतों को। मौत दादा भाई ने कुम फिल हयात दुनिया, दुनिया की जिंदगी में आपस में मोहब्बत का जरिया। सुम यौमल कियामती, और फिर क्यामत के दिन। यकफुर बाज़ुकुम बिबाज़िन, तुम एक दूसरे का इनकार करोगे। वयलअनु बाज़ुकुम बाज़ा, और तुम एक दूसरे पर लानत भेजोगे। वमा कुमुन्नारु वमा लकुम मिन नासिरीन, और तुम्हारे लिए आग ठिकाना होगा और कोई मददगार नहीं होगा। देखिए उन्होंने कहा कि ये जो बुत है ना, इन्होंने तुमने इन्हें आपस में मोहब्बत का जरिया बना लिया। तो हमारे यहाँ वैसे आपस में
आमतौर पर हम जो ताल्लुकात निभाते हैं, कॉन्टेक्ट होते हैं, तो मोहब्बत का जरिया क्या होती है? ये मौजदा का बैनी को क्या होता है? कहीं कौन कौन से मुफादात होते हैं? कहीं पे रिश्तेदारी को सिला रहमी के लिए निभाना और चीज है, और कहीं पे बस वो बरादरी और रिश्तेदारी ही सारा कुछ बन जाए तो वो भी मुवद्दत बैनी को फिल हयात दुनिया हो जाएगी। और कहीं पे हमारे मुफादात होते हैं, कहीं पे हमें ये होता है कि हमारा एजुकेशनल लेवल एक हो तो वहां हमारे लिए वो दुनिया की डिग्रियां आपस में बस मोहब्बत का जरिया हो जाती हैं। कहीं पे हमें माली मफादात होते हैं, और बड़े बड़े आप उनमें देखें तो रिश्ते भी सियासतदानों के हाथ, और रिश्ते ही उन्होंने सियासी मैदान के अंदर कामयाबियां हासिल करने के लिए वो बेटियां देते हैं और बेटियां लेते हैं। तो वहां पे आप देखें मुवद्दत बैनी कुम फिल हयात दुनिया क्या होगी। तो अगर तो दो लोगों के दरमियान ताल्लुक में बीच में कुरान नहीं है, अब बीच में कुरान कैसे होगा? माँ और बेटी का ताल्लुक है, बीच में कुरान कैसे होगा? दो बहनों के दरमियान ताल्लुक है, बीच में कुरान कैसे होगा? अगर तो कुरान है ना, तो वो वाला अवसान नहीं है जिसको वो कह रहे हैं कि तुमने बुतों को मोहब्बत। अब वो बुत बेचारे बुतों बेजान बुत, तुम्हें क्या पता? लेकिन वो बुतों के निजाम को बनाने फैलाने और उनको लोगों के नजरों में बड़ा बनाने के लिए एक दूसरे को मिलते हैं, कहानियां सुनाते हैं, एक दूसरे पे पैसे लगाते हैं, उनकी गेट टूगेदर्स भी उन बुतों की खातिर होती हैं, उनका खर्च करना, उनका मिलना, सारा कुछ उन बुतों ही की खातिर चल रहा होता है। तो कहीं पे आप देखिए नौकरियां लेनी है तो कॉन्टेक्ट्स बनाए जाते हैं, बिजनेस के ऑर्डर्स लेने हैं तो कॉन्टेक्ट्स बनाए जाते हैं, रिश्ता करना है किसी खानदान में है, कोई घर को खानदान में कोई लड़की पसंद आई हुई है इसलिए आना जाना देना दिलाना है कि वहां पे मैंने कल को रिश्ता करना है। ये अगर तो मकसद कुरान मजीद है बीच में, तो वो अवसान मुवद्दत बैनिकुम फिल हयात दुनिया नहीं होगा। फिर कुरान का पढ़ना पढ़ाना, कुरान का नाफिज करना और कुरान की तालीम को आम करना मकसद होगा, कोई और चीज बीच में मकसद नहीं होगी। उस वक्त लूत अलैहिस्सलाम ने उसको माना, और यानी जब आग में डाल दिए गए 950 साल की कशमकश में वो तन्हाई रहे, कोई भी बात नहीं मानी, किसी ने खुल के नहीं कहा कि इब्राहिम तुम कितनी सही बातें कर रहे हो, अलैहिस्सलाम तुम्हारी बातें बड़ी सही है, तुम्हारी दलील मुझे अच्छी लगी है, तुम्हारी बातें सब किसी ने नहीं कहा, तुमने अपोज ही किया, मुखालफत ही की, फिर मुखालफत ही शदीद हो गई। सिर्फ लूत अलैहिस्सलाम थे जो अपने दिल में अभी इस पे सोच रहे थे, गौर कर रहे थे और इसको उसे इंस्पायर हो रहे थे, यहाँ तक कि जब वो आग में से निकले तो आमना लहू लूत, उस वक्त उसके ऊपर ईमान लाए, और फिर उन्होंने क्या कहा, इन्नी मुहाजिर इला रब्बी। ये भी ऐसी ही एक आयत है जिसे आप याद कर ले, जब हमें लगे ना कि कोई ताल्लुक जो है वो अवसानम मुवद्दत बैनिकुम फिल हयात दुनिया बनने जा रहा है, तो इस आयत को कसर से पढ़े, इन्नी मुहाजिरुन इला रब्बी, मैं तो अपने रब की तरफ हिजरत करती हूँ, मैं अपने रब की तरफ जाती हूँ, सब को छोड़ के इस सब को पीछे करके इसको मैं वो अहमियत नहीं देती और मैं अपने रब की तरफ जाती हूँ। इन्नहु हुवल अजीजुर रहीम, उन्होंने हिजरत की और अल्लाह तो गालिब और हिकमत वाला है, और हमने उसे इसहाक और याकूब जैसी औलाद अनायत की। यानी उस कश्मकश में आखिरकार अगर उन्होंने अपना घर वतन इलाका खानदान बरादरी हर चीज छोड़नी पड़ गई तो एक एट सम पॉइंट वो छोड़े, और इन्नी मुहाजिरुन इला रब्बी, अब रब की तरफ बस हिजरत करने का इरादा लेके वहां से निकल आए, तो जब निकल आए तो क्या अल्लाह ने उन्हें तनहा रहने दिया? इंसान को यही काम आता है ना कि अगर मैंने ये सहेलियां छोड़ दी तो मेरी सहेली कौन सी रहेगी, अगर मैंने ये सारे खानदान को मुझे छोड़ना पड़ गया तो फिर मेरा खानदान कहाँ से आएगा? अल्लाह ताला ने उनको दिया, वो सब कुछ दिया कि हमने उनको इसहाक और याकूब अलैहिस्सलाम जैसी औलाद अनायत की, और उसकी औलाद में नबूवत और किताब रख दी और उसे दुनिया में इसका अजर अता किया, और आखिरत में वो यकीनन सालिहीन में से होगा। और हमने लूत अलैहिस्सलाम को भेजा जबकि उसने अपनी कौम से कहा तुम वो फोहश काम करते हो। यानी अब देखिए वो हिजरत के मराहल से गुजर गए,
सफर करके निकले तो अल्लाह ताला ने उनकी ड्यूटी अलहदा एक इलाके में लगा दी। उस वक्त एक वक्त में जमीन के ऊपर दो दो तीन तीन चार चार पैगंबर हो सकते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत पूरी जमीन के इंसानों के लिए, क्यामत तक के इंसानों के लिए एक ही पैगंबर की बासत। लेकिन उस वक्त ऐसे नहीं था। लूत अलैहिस्सलाम उसी एक ही वक्त में, जबकि इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी पैगंबर है, लूत अलैहिस्सलाम भी पैगंबर हुए। और उनकी उनकी कश्मकश और उनकी आजमाइश को आप देखिए, इतना सॉले इंसान, इतनी शर्मो हया वाला पाकीज़ा नौजवान, मगर उसकी कौम को देखें कैसी गंदी थी, कैसे गंदे दिमाग थे, कैसे गंदे उनकी आंखें थी और कैसे उनके गंदे ज़हन थे कि उन्होंने वो काम किया जिनसे पहले कभी किसी ने नहीं किया था। जरा लूत अलैहिस्सलाम की आजमाइश को थोड़ी देर के लिए सोचे, एक नेक और पाकीज़ा इंसान के सामने जब ये सारी बातें और ये सारे काम और ये सारी प्लानिंग और ये सारा माहौल, वो किस कदर अपने आप को वहां पे मिसफिट फील करता है। लूत अलैहिस्सलाम चले गए, वहां जाके शादी भी की, अब देखें औलाद भी पैदा की, बेटियां भी हैं उनकी, मगर वो सारे माहौल में बहुत ही मिसफिट है। तो उन्होंने कहा कि तुम क्या करते हो, क्या तुम्हारा हाल ये है कि मर्दों के पास जाते हो और रहजनी करते हो और अपनी मजलिसों में बुरे काम करते हो। फिर कोई जवाब उसकी कौम के पास इसके सिवा ना था कि उन्होंने कहा ले अल्लाह का अजाब अगर तू सच्चा है। लूत अलैहिस्सलाम ने कहा है मेरे रब, इन मुफसिद लोगों के मुकाबले में मेरी मदद फरमा। और जब हमारे परस्तादे इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास पहुंचे तो उसने उनसे कहा कि हम इस बस्ती के लोगों को हलाक करने वाले हैं, इसके लोग सख्त जालिम हो चुके हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि वहां तो लूत मौजूद है। उसने कहा कि हम अच्छी तरह जानते हैं कि वहां कौन कौन है, हम उसे और उसकी बीवी के सिवा बाकी सब घर वाल उसको उसे और उसकी बीवी के सिवा बाकी सब घर वालों को बचा लेंगे। उसकी बीवी पीछे रह जाने वालों में से थी। फिर जब हमारे फरिश्ते लूत अलैहिस्सलाम के पास पहुंचे तो उनकी आमद पर वो सब परेशान और दिल तंग हुआ, क्योंकि जब वो पहुंचे तो बाहर जगह पे लिखा हुआ है कि वो बाहर अपने खेतों में काम कर रहे थे, तो वो दो फरिश्ते दो खूबसूरत नौजवानों की शक्ल नहीं आए। और ये जो लूत अलैहिस्सलाम की खासतौर पर जो हम जिन्स परस्ती की बीमारी है उनकी कौम की, ये अल्लाह हमें माफ करे। हमारी 9th-10th की ना उर्दू की शायरी आप पढ़ के देखे, कितना मशहूर शेर है, हम इसे मुहावरे के तौर पर भी जब इस्तेमाल करते हैं कि बीमार हुए जिस लौंडे के सबब, क्या शेर है, और उसी से दवा लेते हैं। हम इसे उस सेंस में लेते हैं कि जिसने बीमार किया हम उसी से जाके कहते हैं कि वो दवाई ले, हालांकि जो लौंडे का जिक्र है ना वहां पे, वो पूरी उर्दू शायरी में क्या गालिब और क्या मीरतकी लिए, और क्या ये बड़े बड़े नाम, अल्लाह माफ करे। आप उनकी शायरी पढ़ के देखें और उसमें लौंडों की शायरी को पढ़ के देखें। तो अगर कोई हमारा एजुकेशनल मिनिस्टर निजाम में हमारी तालीम का जो वजीर ऊपर लग जाए, अभी HEC की जो है वो उसको चेंज करना है इन्होंने, उसको लव ऐसा बंदा लव भेज दे, तो क्या आपका क्या ख्याल है कि हम इसे उर्दू अदब के नाम से पढ़ाते रहे अपनी कौम को? उर्दू अदब के नाम पे हम इसको पढ़ाते हैं और हमारी कौम इसको पढ़ती है, और शायरी के नाम पे हम अदब के नाम पे हम जो मर्जी बकवास करते रहे, तो उस कौम की खराबी देखें और लूत अलैहिस्सलाम की कश्मकश को देखें कि वो कैसे मुखलिस थे, वो फिर भी ये चाहते थे कि उनकी कौम सुधर जाए और वो बुरा काम छोड़ दे। वो दो जो लड़के थे वो दो खूबसूरत नौजवानों की शक्ल में आए, बास कहते हैं कि बाहर खेतों में काम कर रहे थे आगे, बास कहते हैं कि वो वापस घर आ गए थे तो रास्ते में मिले, बारह वो उन दोनों को लेके ना रास्ते में आ रहे थे और दिल ही दिल में ये सोचे जा रहे थे कि मैं अब इन्हें लेके अपने घर कैसे जाऊं। तो जब वो उनको लेके आए, अल्लाह ताला का ज़ाक़ा बिहिम ज़रअन, कि वो अपने दिल में इसके ऊपर तंग हो रहे थे। तंग वो किस बात पे हो रहे थे, उनके मेहमान नवाजी से तंग नहीं हो रहे थे? तो पैगंबर खुदा थे जो हमेशा मेहमानों को, और हज़रत इब्राहिम जैसे पैगंबर के भतीजे भी थे, तो अब वो तंग किस बात पे हो रहे थे कि ये इतने हसीन नौजवान है, मैं इन्हें लेके घर कैसे जाऊं, मेरी कौम ने इन्हें बख्शना नहीं। जहां इतने खूबसूरत लड़के उन्हें नजर आ गए वो तो सारे हमला कर देंगे। तो अल्लाह ताला का ला तखफ,
वकालू उन पैगंबरों ने कहा ला तखफ वला तहज़न। और ये किस वक्त उन्होंने कहा कि जब वो उनके घर पहुंच गए। अब आप देखें कि वो घर पहुंचे तो किस टाइम रास्ते में लोगों ने देख लिया, या जो उनकी बीवी थी उसी ने खबर लीक कर दी कि हमारे घर में तो बड़े खूबसूरत ना दो लड़के आए हैं। अब वो खबर जो है वो पूरी बस्ती के अंदर जो है वो लीक हो गई और पूरी जो बस्ती थी उसने उनके घर के ऊपर हमला कर दिया। अब आप सोचें कि वो जो नशा चढ़ा होता है ना, नशा चढ़ा हुआ था उन सारों को, और उन्होंने इस तरह से उनके घर के ऊपर हमला कर दिया कि वो ये दरवाजे बजा रहे हैं वो, और किसी तरह वो घर के अंदर दाखिल होना ही चाह रहे हैं। और ऐसे में जो लूत अलैहिस्सलाम है वो सब परेशान है। तो आखिरकार उन दोनों लड़कों ने अपनी सूरत हाल बताई कि ना डरो और ना गम करो, हम तुम्हें और तुम्हारे घर वालों को बचा लेंगे, सवाई तुम्हारी बीवी के जो पीछे रह जाने वालों में से है। हम इस बस्ती के लोगों पर आसमान से अजाब नाजिल करने वाले हैं उस फिस्क की बदौलत जो ये करते रहे हैं, और हमने उस बस्ती की खुली निशानी छोड़ दी है उन लोगों के लिए जो अकल से काम लेते हैं। यानी ये बहरे मुर्दार जो है, अभी भी आप सर्च करें तो आपको इसकी तस्वीरें मिल जाएंगी, अभी भी इसमें कोई जिंदा चीज नहीं रह सकती। जब वो बस्तियां जमीन के ऊपर उलट दी और जमीन से पानी जो निकल आया तो वो जो समंदर बना ना उसे डेड सी कहते हैं, उसमें इतना ज्यादा नमक है, इतना सैचुरेटेड है उसका वाटर कि वहां पे कोई जिंदा जो चीज है उसके अंदर नहीं रह सकती। अगर कोई लकड़ी इसमें फेंक दे तो वो भी सतह के ऊपर तैरती रहती है। तो ये अल्लाह ताला ने वो निशानी, वो बहरे मुर्दार जो है वो अभी भी लोगों के लिए एक निशानी है। और मदीन की तरफ हमने उनके भाई शुएब अलैहि सलाम को भेजा, उसने कहा मेरी कौम के लोगों अल्लाह की बंदगी करो और रोजे आखिर के उम्मीदवार बनो और जमीन में फसाद बन मुफसिद बनकर ज्यादतियां ना करते फिरो, मगर उन्होंने उसे छुटला दिया। आखिरकार एक सब गंदले ने उन्हें आ लिया और वो अपने घर में ऊंधे के ऊंधे पड़े रह गए। और आद और समूद को हमने हलाक किया, तुम वो मकामात देख चुके हो जहाँ वो रहते थे, उनके अमाल को शैतान ने उनके लिए खुशनुमा बना दिया और उन्हें राह रास्त से परगिश्ता कर दिया, हालांकि वो होश गोश रखते थे। और कारून और फिरआउन और हामान को हमने हलाक किया, ये फिरआउन के वजीर ही थे दोनों, कारून और हामान। मूसा को उनके पास बैनात लेकर आया मगर उन्होंने जमीन में अपनी बड़ाई का जोम किया, हालांकि वो सब कत्ले जाने वाले ना थे। आखिरकार हर एक को हमने उसके गुनाह में पकड़ा, फिर उनमें से किसी पर हमने पथराव वाली हवा भेजी, किसी को एक जबरदस्त धमाके ने आ लिया और किसी को हमने जमीन में धसा दिया और किसी को हमने गर्क कर दिया। अल्लाह उन पर जुल्म करने वाला ना था मगर वो खुद ही अपने ऊपर जुल्म कर रहे थे। जिन लोगों ने अल्लाह को छोड़कर दूसरे सरपरस्त बना लिए हैं उनकी मिसाल मकड़ी जैसी है जो अपना एक घर बनाती है, और सब घरों से ज्यादा कमजोर घर मकड़ी का घर होता है। काश के ये लोग इल्म रखते। और मकड़ी के जाले आपने देखे होंगे, एक जरा सी उंगली करो तो वो ऐसे खत्म हो जाता है। अब ये जो अंकबूत है ना, इसको इंग्लिश में वेब बोलते हैं, वेबसाइट बोलते हैं। अभी आप जो ये फेसबुक इस्तेमाल करती है ना, दिस इज आल्सो अ वेबसाइट। और अब आप जरा ये सोचें कि यहाँ मिसाल तो अल्लाह ताला ने दी है कि शिर्क, शिर्क की वजह से जो ये दूसरे सरपरस्त है ना वो इतने कमजोर हैं कि जैसे मकड़ी का बनाया हुआ घर। अब शिर्क की वो नौयत जो एक बिल्कुल बुतों की, और जो पीछे हम पढ़ते आए हैं, फिर शुएब अलैहिस्सलाम की कौम की शिर्क की नौयत, लूत अलैहिस्सलाम के, फिर कौम आद और कौम समूद की शिर्क की नौयत, अब आज के दौर के शिर्क की नौयतें आप देख लें कि जब हम इन वेबसाइट्स को इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो वो काम बिल्कुल उसी तरह करती हैं जैसे वो वेब बनाई जाए तो वो बड़ा बड़ा हो उसमें। तो आप देखें कि जो सोशल मीडिया के ऊपर जो वक्त हमारा होता है, हम उस वक्त को कितना, कितने परसेंट हमारी जो जनरेशन है वो इसे पॉजिटिव और क्रिएटिव प्रोडक्टिव इस्तेमाल कर रही है, कितनी हमारी जनरेशन है जो बस वक्त जाया कर रही है और इतना मगन हो जाते हैं कि फर्ज नमाजें भूल जाएं, जो खिदमत के फराइज होते हैं वो फराइज भूल जाएं, कौन भूखा प्यासा बैठा है, कोई घर के अंदर बूढ़ा बैठा है उसको खाने का वक्त है मगर सोशल मीडिया में मगन है, कोई होश नहीं कि दुनिया में मैं क्यों आया था और मेरा फर्ज क्या था। तो वो सोशल मीडिया भी एक ऐसी मकड़ी का जाला है
और ऐसा शिर्क का घर है जो उसको इंसानों को अपने अंदर घेर लेता है। बहुत भी कोई कोशिश करे तो वह लघु याद से वहां पे लघु लाभ से बच नहीं सकता। आगे सूरह लुकमान में हम पढ़ेंगे, तो इसलिए अपने लिए जरूर सोचें कि कितना वक्त आपने इनको देना। कितनी कितनी तरह की वेबसाइट्स हैं, अभी तो ये एक फेसबुक का आपको पता है, और आप देख लें कि क्या क्या कुछ है जो इस मैदान के अंदर आपको घेर कर जहन्नुम ले जाने के लिए बना लिया गया है। तो शिर्क की नौयत कौन सी है ये समझने की चीज है। लव कानु या अलमोन, ये लोग अल्लाह को छोड़कर जिस चीज को भी पुकारते हैं अल्लाह उसे खूब जानता है, वही जबरदस्त और हकीम है। ये मिसालें हम लोगों की फहमाइश के लिए देते हैं, मगर इनको वही लोग समझते हैं जो इल्म रखने वाले हैं। अल्लाह ने आसमानों व मा या के लुहा, देखिए यहाँ पे अकल का लफ्ज अल्लाह ने इस्तेमाल किया, इल्लल आलिमून, तो आलिम जो है वो भी अपनी अकल को इस्तेमाल करेगा और इन्हीं सारी चीजों को ऐसे टूल बना सकता है, बेहतरीन इस्तेमाल कर सकता है कि जो दीन हक की इकामत के लिए इस्तेमाल हो। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तिलावत करो उस किताब की। अब देखिए कश्मकश है ना, वो जो अल्लाह ने लाजमन ये देखना है कि सच्चे कौन है और झूठे कौन, और ईमान वाले कौन है और मुनाफिकीन कौन है। तो लाहे अमल में पहला करने का काम क्या है, उतलो मा हुया इलैका मिनल किताब। ये जो तलाक लफ्ज है, तिलावत करना, जो कि आप एक लफ्ज के बाद एक लफ्ज पढ़ती है ना, और हर हरफ को उसका ठीक जगह और सही मकाम से पढ़ती है, और इसका मतलब ये भी है कि जो कवानीन बताए गए, जो अहकाम दिए गए एक के बाद एक, एक के बाद एक, तो उन सब की पैरवी करते चले जाना। यानी तिलावत कुरान का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि बस इसको रीड करना, बल्कि ये कुरान यूं पढ़ा जाए कि ये इंसान के दिल में और उसके जिस्म में कोई तहरक पैदा करे, कोई हरकत पैदा करे, और वो वाकई उठ के कुछ करने के काबिल हो जाए। कुरान सोफे में बैठ के पढ़ते हैं और जिंदगी का नक्शाकार कुछ भी तब्दील नहीं होता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान पर ईमान नहीं लाया वो शख्स जिसने इसकी हराम की हुई चीजों को हलाल कर, तो हराम और हलाल की फिक्र नहीं है। तो गौर किया जाए तो ये उतलू का जो लफ्ज है ना, ये बहुत बड़ी बड़ा एक पैटर्न हमारे सामने रखता है। फिर दूसरा हुक्म है वो अकीम सलात, इन सलात तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर, बेशक नमाज फोहश और बुरे कामों से रोकती है। वल जिक्रुल्लाही अकबर, और अलबत्ता अल्लाह की याद, अल्लाह का जिक्र जो है वो तो एक बहुत ही बड़ी चीज है। पहले तो इकामत सलात, जहां जहां तक हमारा इख्तियार और हमारा इक्तदार जब वो काम करे, यानी किसी हाई स्कूल की जो प्रिंसिपल होगी, जो सरकारी स्कूल हैं या लड़कों के हैं या लड़कियों के हैं, तो एक प्रिंसिपल कैसे इकामत सलात का हुक्म नाफिज करेगा अपने स्कूल में, अपने कॉलेज में, बताए नमाज के लिए जगह मुख्तस की जाएगी है ना, स्कूल के अंदर कहीं कोई मस्जिद एक बनाई जाएगी, और वक्त मुकर्रा पर छुट्टी हो, और तमाम असातिज़ा की ज़ेरे निगरानी तलबा हैं तो तलबा, तालिबात हैं तो तालिबात, वो उस मखसूस जगह जाएं, उनके वुजू का वक्त, उनके वुजू का अहतमाम हो, और वो उस वक्त पे उस जगह पे जाएं और नमाज अदा करें। ये उसके बुनियादी उन फराइज का हिस्सा होगी जो अल्लाह ताला ने किया। अच्छा, फिर कहा कि नमाज वो है जो फोहश और बुरे कामों से रोकती है। तो नमाज भी पढ़ रहे होते हैं कई लोगों को आप देखती हैं फिर भी फोहश और बुरे काम कर रहे होते हैं, ऐसा क्यों होता है? नमाज पढ़ते हैं, नमाज कायम नहीं करते, सिर्फ अपनी नमाज पढ़ रहे होते हैं। नमाज का अपने पता ही नहीं होता हम बोल क्या रहे हैं, उठ तो अल्लाह ताला से कुछ प्रॉमिसेस करके आए होते हैं, कुछ वादे किए हुए होते हैं, अल्लाह ताला से बातचीत की हुई होती है, उनसे एक मीटिंग करके आए हैं। आप सोचें जरा कि आपकी मीटिंग हो प्रिंसिपल के साथ 10 मिनट के लिए, आपको जो प्रिंसिपल है किसी कॉलेज की, पंजाब कॉलेज की, उन्होंने 10 मिनट आपको दिए हैं कि आपने मीटिंग के लिए, अब उस मीटिंग के कुछ मिनट्स होंगे, कुछ उसके नकात होंगे, कुछ बातचीत हुई होगी उस बात, तो अल्लाह ताला से हम 5 दफा मीटिंग करते हैं जाके, मगर हमें ये पता ही नहीं होता कि हमने क्या कमिटमेंट्स कर रहे हैं, अल्लाह ताला से कौन से वादे कर रहे हैं। तो नमाज को तर्जुमे से पढ़ना, शौक और जौक के साथ पढ़ना ही
दिल से पढ़ना ही ऐसी नमाज होगी कि जो फोहश और बुरे कामों से रोके। अल्लाह का जिक्र इससे ज्यादा बड़ी चीज है, यानी अल्लाह ताला ही का जिक्र वैसे हर वक्त हर काम ही अल्लाह के बताए हुए तरीके के मुताबिक हो, यानी नमाज तो नमाज के वक्त पे और फिर जो नमाजों के दरमियान के औकात है वो भी अल्लाह ताला के नाम की बड़ाई के लिए ही इस्तेमाल हो। और अल्लाह जानता है जो जो कुछ तुम करते हो, और अहले किताब से बहस न करो मगर उमदा तरीके से। अभी चूंकि ये अनकबूत चल रही है और कश्मकश, और अल्लाह को लाजमन ये देखना है, और हमने देखा कि सब पैगंबर इन हालात में से गुजरे, तो अल्लाह ताला क्या पॉलिसी दे रहे हैं। वला तुजादिलु अहलल किताबी इल्ला बिल्लती ही आहसन। अब आहसन तरीका क्या होगा कि दूसरे को जो कोई डिग्रेड ना किया जाए, उसको छुटते ही काफर और मुनाफिक ना करार दे दिया जाए, उसकी जात को हिट करती हुई बात ना की जाए, बल्कि अच्छे तरीके से अल्लाह के दीन का पैगाम पहुंचाया जाए कि दूसरा जो उस बात को सुन ले और मान ले। मगर अल्लाह ताला कहते हैं जो जालिम है ना वो निभा सकते, जो जालिम होंगे वो तो जवाब भी देंगे और लड़ाई भी करेंगे और वो सब कुछ होगा। और उनसे कहो कि हम ईमान लाए हैं उस चीज पर जो हमारी तरफ भेजी गई है, और उस चीज पर भी जो तुम्हारी तरफ भेजी गई थी, हमारा खुदा और तुम्हारा खुदा एक ही है, हम उसी के मुस्लिम हैं। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने इसी तरह तुम्हारी तरफ किताब नाजिल की है, इसलिए वो लोग जिनको हमने पहले किताब दी थी वो इस पर ईमान लाते हैं। इन लोगों में से भी बहुत से लोग ईमान ला रहे हैं, हमारी आयात का इनकार तो सिर्फ काफिर ही करते हैं। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुमसे पहले कोई किताब नहीं पढ़ तुम इससे पहले कोई किताब नहीं पढ़ते थे और ना अपने हाथ से लिखते थे, अगर ऐसा होता तो बातिल परस्त लोग शक में पड़ जाते। दरअसल ये रोशन निशानियां हैं उन लोगों के दिलों में जिन्हें इल्म बख्शा गया है, और हमारी आयात का इनकार नहीं करते मगर वो जो जालिम है। ये लोग कहते हैं क्यों ना उतारी गई इस शख्स पर निशानियां इसके रब की तरफ से, कहो निशानियां तो अल्लाह के पास हैं और मैं तो सिर्फ खबरदार करने वाला हूँ खोल खोल कर, क्या इन लोगों के लिए ये निशानी काफी नहीं कि हमने तुम पर किताब नाजिल की जो इन्हें पढ़कर सुनाई जाती है, दरहकीकत इसमें रहमत है और नसीहत उन लोगों के लिए जो ईमान लाते हैं। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहो मेरे और तुम्हारे दरमियान अल्लाह की गवाही काफी है, वो आसमानों और जमीन में सब कुछ जानता है। जो लोग बातिल को मानते हैं और अल्लाह से कुफर करते हैं वही खसारे में रहने वाले हैं। ये लोग तुमसे जल्दी अजाब लाने का मुतालबा कर रहे हैं, अगर एक वक्त मुकर्रर ना कर दिया गया होता तो इन पर अजाब आ चुकता, और यकीनन अपने वक्त पर वो आकर रहेगा अचानक इस हाल में कि इन्हें खबर भी नहीं होगी। ये तुमसे अजाब जल्दी लाने का मुतालबा करते हैं हालांकि जहन्नम इन काफिरों को घेरे में ले चुकी है, और इन्हें पता चलेगा उस रोज जब के अजाब इन्हें ऊपर से भी ढांक लेगा और पांव के नीचे से भी, और कहेगा कि अब चखो मजा इन करतूतों का जो तुम करते थे। ऐ मेरे बंदो जो ईमान लाए हो, मेरी जमीन वसी है, बस तुम मेरी ही बंदगी बचा लाओ। इन अर्जी वासियतुन, ये एक इशारा है कि आखिर आपको इस कश्मकश में ये मरहला आपके साथ भी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथियों के साथ भी आना है कि आप हिजरत करके आपको मदीना के लिए निकलना था। हर मुतनफ्फिस को मौत का मजा चखना है, फिर तुम सब हमारी ही तरफ पलटा कर लाए जाओगे। जो लोग ईमान लाए हैं जिन्होंने नेक अमल किए उनको हम जन्नत के बुलंद बाला अमारतों में रखेंगे, जिनके नीचे नहरें बहती होंगी वो वहां हमेशा रहेंगे। क्या ही उम्दा अजर है अमल करने वालों के लिए, उन लोगों के लिए जिन्होंने सबर किया। अब पहली सिर्फ क्या है, सबर हो वाला रब्बिहिम यतवक्कलून, सबर करके वो अपने रब ही पर भरोसा करते हैं। ये बहुत बड़े बड़ी पॉलिसी है जो कश्मकश में अल्लाह ताला ने मुझे और आपको दी है, कि सबर का मतलब ये है कि खुद जो रास्ता सिलेक्ट किया है, जिस आइडियोलॉजी पे हम ईमान लाए हैं, पूरी इस्तकामत के साथ उसके ऊपर जमे रहें, और हालात में बाकी तब्दीली कैसे आएगी कब आएगी इस मामले में अल्लाह ताला के ऊपर भरोसा करें। कोई ऐसा काम, कोई यानी झूठ के जवाब में झूठ नहीं बोलना, कोई वादा खिलाफी दूसरे ने की है तो हमें नहीं करनी। सबर का ये मतलब होगा ना कि आपका जो एक किरदार, जो आपका एक मयार जिंदगी का होना चाहिए, आप इससे नीचे ना आए, बल्कि जिस मयार का तकाजा बनता है उस दीन के लिहाज से वहीं पे रहें। दूसरा झूठ बोले, आपके बारे में बातें उड़ाए,
आंख से लगा आपको लगा लगा के बातें करे, मगर आप एक मकाम पर हो उससे नीचे ना आए और उसके मामले में अल्लाह पर भरोसा करें। कितने ही जानवर हैं जो अपना रिस्क उठाए नहीं फिरते, अल्लाह उनको रिस्क देता है और तुम्हारा रिस्क भी राजिक भी वही है, वो सब कुछ सुनता और जानता है। अगर तुम इन लोगों से पूछो कि जमीन और आसमानों को किसने पैदा किया है और चांद और सूरज को किसने मुसफर कर रखा है, तो वो जरूर कहेंगे कि अल्लाह ने। फिर ये किधर से धोखा खा रहे हैं? अल्लाह ही है जो अपने बंदों में से जिसका चाहता है रिस्क कुशादा करता है और जिसका चाहता है तंग कर देता है। अल्लाह हर चीज को जानता है। अगर तुम इनसे पूछो कि किसने आसमान से पानी बरसाया और इसके जरिए से मुर्दा पड़ी हुई जमीन को जिला उठाया, तो वो जरूर कहेंगे कि अल्लाह ने, अल्हम्दुलिल्लाह। मगर अक्सर लोग समझते नहीं है और ये दुनिया की जिंदगी कुछ नहीं है मगर एक खेल और दिल का बहलावा। और पीछे हमने इसको समझा था कि ये अल्लाह के हाँ ये एक संजीदा काम है। दुनिया अल्लाह ने एक बहुत सीरियस टैलेंट हंट के लिए बनाई। अल्लाह ताला को वो लोग सिलेक्ट करके निकालने थे जो उसकी जन्नतों के हकदार हो सकते थे। ये खेल और दिल के बहलावे का मतलब यह है कि जैसे इंसान थोड़ी देर खेल के लिए, कोई खेल देखने के लिए थोड़ी देर जाके बैठता है ना, तो ऐसे दुनिया के अंदर थोड़ी देर के लिए हमें भेजा गया है और ये थोड़ा वक्त मेरा और आपका इम्तहान का है। यहाँ से हमें आखिरकार उस हमेशा रहने वाली जिंदगी की तरफ जाना है कि वह इनदारयावान के बेशक आखिरत का घर ही असल घर है। काश के ये लोग जानते। जब ये लोग कश्ती पर सवार होते हैं तो अपने दीन को अल्लाह के लिए खालिस करके उससे दुआ मांगते हैं। फिर जब वो इन्हें बचाकर खुशकी पर ले आता है तो यकायक ये शिर्क करने लगते हैं ताकि अल्लाह की दी हुई निजात पर इसका कुफरान नेमत करे और हयात दुनिया के मजे लूटे। अच्छा, अनकरीब इन्हें मालूम हो जाएगा, क्या ये देखते नहीं है कि हमने एक पुरअमन हरम बना दिया है, हालांकि इनके गिरदो पेश लोग उचक लिए जाते हैं। क्या फिर भी ये लोग बहादुर को मानते हैं, अल्लाह की नेमत का कुफरान करते हैं? उस शख्स से बड़ा जालिम कौन होगा जो अल्लाह पर झूठ बांधे या हक को झुठलाए जबकि वो इसके सामने आ चुका हो? क्या ऐसे काफिरों का ठिकाना जहन्नम नहीं है? तो आखिरी आयत में फिर अल्लाह ताला कह रहे हैं वल्लदीना जाहदू फीना, तो जो हमारे लिए जिद्दोजहद करेगा, मुजाहिदा करेगा, लनहदियन्नहुम। आप देखिए उस कश्मकश में हम कभी कोई बात कर देते हैं, कभी हम किस तरीके से दूसरों को कायल करने की कोशिश कर रहे होते हैं, कभी कहीं कोई मसला हो जाता है तो इंसान परेशान हो जाता है कि मैं पता नहीं मैंने सही काम कर रही हूँ, मैं सही रास्ते पे हूँ। तो अगर खालिस कर लिल्लाह ये काम किया जाए और इस कश्मकश में अपने आप को सबर और तवक्कुल के समझे, दो पतवार लेके तो हम अपनी कश्ती इसमें चलाते रहे, तो अल्लाह का वादा है कि लनहदियन्नहुम सुबुलना, कि वो सही जो रास्ता है उसकी तरफ वो खुद गाइड करेगा। वइन्नल्लाह लमअल मुहसिनीन, और बेशक अल्लाह तो नेकुकार लोगों के साथ है। غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد يومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس لقاء ربهم لكافرون
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء सूरत रूम। सूरत का आगाज है वो एक पेशगोई से किया है अल्लाह ताला ने, और पेशगोई ये के अलिफ लाम मीम गुलिबत रूम, के रूमी जो है वो मगलूब हो गए, मगलूब कर दिए गए, थी अदनल अर्जी करीब की जमीन में, और अपनी इस मगलूबियत के बाद चंद साल के अंदर ही वो गालिब होंगे, और अल्लाह ही का इख्तियार है पहले भी और बाद में भी, और वो दिन होगा जबकि अल्लाह की बख्शी हुई फतह पर मुसलमान खुशियां मनाएंगे, और अल्लाह नुसरत अता फरमाता है जिसे चाहता है, और वो जबरदस्त और रहीम है, ये वादा अल्लाह ने किया है। अल्लाह कभी अपने वादे के खिलाफ नहीं करता, मगर अक्सर लोग जानते। इसके आगाज इस एक पेशगोई से हुआ असल में, और बस ये एक हवाला थोड़ा सा अल्लाह ताला ने दिया है, फिर आगे पूरी सूरत रूम जो है ना वो इस वाक्य को डिस्कस नहीं करती, लेकिन दरअसल इस वाक्य को अल्लाह ताला एक दलील के तौर पर लेकर आए हैं कि जैसे वो चंद सालों के अंदर अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत की हुई ये पेश कोई सच हो गई, पूरी हो गई, ऐसे ही सूरत रूम में बताई गई सारी बातें सच है, सारी पूरी होंगी, जैसे अल्लाह ने कहा है कि ये दुनिया खत्म होगी और आखिरकार आखिरत में अल्लाह ताला सारों को इकट्ठा करेंगे, तो ये भी ऐसे ही इतनी ही सच्ची बात है जैसे तुम इस पेशगोई को देख रहे हो। उस वक्त दुनिया के अंदर दो सुपर पावर्स थी, एक रोम और एक ईरान, और रोम और ईरान के दरमियान जो है वो ये कश्मकश थी, और इसके उसके नतीजे में पहले तो ये हुआ कि ईरान गालिब आ गया, और उसने रोम का जो हुक्मरान था मारिसस उसका नाम था, उसने उसे भी उसके पांच बेटों को पहले उसकी आंखों के सामने कत्ल किया, फिर उसको भी कत्ल किया, फिर उसकी दो तीन बेटियां थी उसे भी कत्ल किया, और सारों की जो लाशें थी उसने वो चौक में जब लटका दी, और इब्तदा में ये हुआ कि ऐसे लगा कि जैसे ईरान जो है ना वो उसके ऊपर गालिब आ गया है, लेकिन फिर कुछ ही अरसे के बाद ऐसे हालात बने, तारीखी तौर पर ऐसे वाकयात हुए कि रोम को दोबारा जो है वो ताकत मिली, और रोम जो था वो उसने ईरान के ऊपर दोबारा फतह कर लिया, दोबारा कुव्वत हासिल कर ली। अब रोम जो है वो एक ईसाई पावर थी और ईरान जो है वो आतिश परस्त और एक मुशरिक पावर थी, तो ईरानियों की जो फितरी अटैचमेंट थी ना उनकी जो वो थी मुशरिकीन के साथ, और ईसाई जो थे वो बहरहाल एक इल्हामी मजहब था और वो अल्लाह को मानते थे, तो उनकी जो वो फितरी एक अटैचमेंट थी वो मुसलमानों के साथ थी। तो जब ये हुआ तो वो जब ये आयात नाजिल हुई तो कफारे मक्का ने इसका बड़ा मजाक उड़ाया, तो उबई बिन खलफ ने हजरत अबू बकर से शर्त लगाई कि अगर तीन साल के अंदर अंदर रूमी गालिब आ गए तो मैं 10 ऊंट दे दूंगा, वरना 10 ऊंट तुम्हें देने पड़ेंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस शर्त का इल्म हुआ तो आपने कहा कि कुरान में भी बिज़ी सी नीम का लफ्ज आया है, और अरबी में जो बिज़ा का लफ्ज है वो 10 से कम पर इतला इसका होता है, इसलिए 10 साल के अंदर अंदर की शर्त कर दो, यानी 3 से बढ़ाकर 10 कर दो, और ऊंटों की तादाद भी बढ़ाकर 100 कर दो। चनाचे हजरत अबू बकर ने उबई से बात की और नए सिरे से ये शर्त तय हुई कि 10 साल के अंदर फ्री कैन में से जिसकी बात गलत साबित होगी वो 100 ऊंट देगा। तो 10 साल के अंदर अंदर ये पूरा हो गया, इसके अंदर अंदर ये हालात बिल्कुल उलट गए, और अब वो जो है वो ऊंट लेके अपने तो आया उनके पास, हजरत अबू बकर के पास आया उबई बिन खलफ, तो
उस वक्त तक शर्त के बारे में कवानीन जो है वो उतर चुके थे, तो अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यानी शर्त की बात नहीं थी, लेकिन आपने कहा कि ये ऊंट जो है उससे लेके तो उनको अवाम में तकसीम कर दिया जाए, ले लो उससे। तो ये इससे ये पता चलता है कि इतने बड़े बड़े वाकयात, एक तो कौमों की जो उठा पटक है, कब किस कौम को दुनिया के ऊपर लाना है, अल्लाह ताला का अपना एक अखलाकी और अपना एक कानून और उसका एक ज़ाबता है। तो ये इस कौम को भी अल्लाह ताला ने ये पेशगोई पूरी की, और ये इसका सियाक व सबाक में यहाँ पर आने का जो मकसद है वो ये कि आगे जो बात आ रही है, आगे क्या बात आ रही है कि लोग दुनिया की जिंदगी का बस जाहरी पहलू जानते हैं, या लमोना जाहिर मिन अल हयात, दुनिया की बस ये जो जाहरी जो चीजें नजर आ रही है ना, यही चक्का चौंध यही सारा कुछ है। वहुम अनिल आखिरत हुम गाफिलून, और वो आखिरत से गाफिल है। अल्लाह ने जमीन, तो अल्लाह ताला कह रहे हैं क्या इन्होंने कभी अपने आप पर गौर व फिक्र नहीं किया, अल्लाह ने जमीन और आसमानों को और उन सारी चीजों को जो उनके दरमियान है बरहक और एक मुकर्रर मुद्दत ही के लिए पैदा किया है, मगर बहुत से लोग अपने रब की मुलाकात का इनकार करते हैं। मौलाना ने यहाँ पे लिखा ये जो अपने आप पर गौर किया ना, तो मौलाना ने इसका एक हिंट इसमें ये लिखा है कि हर इंसान अपने आप पर ये गौर करे कि एक अखलाकी वजूद अल्लाह ने मुझे और आपको दिया है, और उस अखलाकी वजूद को दे के अल्लाह ताला ने इस दुनिया की कश्मकश में भेजा है, तो झूठ और सच जो है ना वो हम में से कोई कभी भी झूठ के हक में दलाइल नहीं देगा, कभी ये नहीं कहेगा कि दुनिया के सारे इंसान जो है झूठ बोलना चाहिए, अगरचे वो खुद झूठ बोलता हो, अगरचे झूठ बोलता हो तो इसके बावजूद कोई झूठ के हक में कभी दलाइल नहीं देगा। तो ये खुद इंसान के अंदर कितनी बड़ी दलील है कि वो सच को ही देखना चाहता है, सच को ही सुनना चाहता है, और झूठ के वो हमेशा उसके खिलाफ होगा और उससे नफरत करता होगा। तो ये अपने आप पर ये गौर करे तो फिर कैसे हो सकता है कि अल्लाह ताला आखिरत बरपा ना करे ताकि लोगों का जो है वो मामला और हिसाब लिया जा सके। मगर वह इन कसीर मिन नासी, मगर अक्सर लोगों में से ऐसे हैं जो बिलिकाई रब्बिहिम लकाफिरून, अपने रब की मुलाकात के मंतर है। और क्या ये लोग जमीन में चले फिरे नहीं कि इन्हें उन लोगों का अंजाम नजर आता जो इनसे पहले गुजर चुके हैं, वो इनसे ज्यादा ताकत रखते थे, उन्होंने जमीन को खूब उधेड़ा था और उसे इतना आबाद किया था जितना इन्होंने नहीं किया, उनके पास उनके रसूल रोशन निशानियां लेकर आए, फिर अल्लाह उन पर जुल्म करने वाला ना था बल्कि वो खुद ही अपने आप पर जुल्म करने वाले थे, आखिरकार जिन लोगों ने बुराइयां की थी उनका अंजाम बहुत बुरा हुआ, इसलिए कि उन्होंने अल्लाह की आयात को झुठलाया और वो उसका मजाक उड़ाते थे। अल्लाह यब्दाउल खल्क, अल्लाह खल्क की इब्तिदा करता है, सुम्मा युईदुहु सुम्मा इलैहि तुर्जऊन, फिर वही उसका इरादा करता है, उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे। वयौम तकूमु सआतु, जिस दिन वो घड़ी असआ यानी क़यामत की घड़ी बरपा होगी, युबलिसुल मुजरिमून, तो मुजरिम जो है वो बिल्कुल मायूस होके रह जाए। हम लोग एक दफा एक क्लास के अंदर इसको डिस्कस कर रहे थे कि इबलीस का नाम फिर इबलीस क्यों है, वो भी मायूस है, अल्लाह ताला की रहमत से मायूस है, और उस मायूसी में अब वो उसका ये है कि मैं दुनिया के जितने इंसान है ना वो उन्हें जहन्नुम में खींच के ले जाऊं किसी तरह, उसकी मायूसी की इंतहा पे। तो वो बड़ी अच्छी एक मिसाल किसी ने दी कि जैसे कोई बिल्ली किसी कमरे में बंद कर दे ना, तो अगर बिल्ली को ये पता चल जाए ना कि मुझे कमरे में बंद कर दिया गया है और मुझे तो बाहर जाना है, तो वो बंद कमरे में अपने ही मालिक के ऊपर भी हमला कर देगी। इसी तरह इबलीस इतना मायूस है इस बात से कि मैं जो है वो दुनिया के अंदर जो है वो कोई रहमत अल्लाह ताला की अब मुझे मिलनी नहीं है, कि वो मायूस होके इंसानों का शिकार कर रहा है, और ये मुजरिम जो है जो इबलीसी रास्ते पर होंगे ना उसी की तरह मायूस हो जाए। ऐसे ही वो दुनिया के अंदर फिर धड़ल्ले से बुरे काम करेंगे कि मैं तो हूं ही, मैंने इसको भी नहीं छोड़ना और मैंने उसको भी नहीं छोड़ना, इनके ठहराए हुए शरीकों में कोई इनका सिफारशी नहीं होगा, और वो अपने शरीकों के मुनकर हो जाएंगे। जिस रोज वो साग बर्पा होगी उस दिन सब इंसान अलग ग्रोहों में बट जाएंगे, जो लोग ईमान लाए हैं और जिन्होंने नेक अमल किए हैं वो एक बाग में शाद और फरमा रखे जाएंगे, और जिन्होंने कुफर किया है और हमारी आयात और आखिरत की मुलाकात को झुठलाया है वो अजाब में हाजिर होंगे। बस तस्बीह करो अल्लाह की जबकि तुम शाम करते हो और जबकि तुम सुबह करते हो, ये नमाजों के फर्ज नमाजों के औकात है जो अल्लाह ताला बता रहे हैं,
आसमान और जमीन में उसी की हमद है और तस्बीह करो उसकी तीसरे पहर जबकि तुम पर जोहर का वक्त आता है। वो जिंदा में से मुर्दा को निकालता है और मुर्दा में से जिंदा को निकालता है और जमीन को उसकी मौत के बाद जिंदगी बख्शता है। इस तरह तुम लोग भी हालत मौत से निकाल लिए जाओगे। उसकी निशानियों में से ये है कि उसने तुम्हें मिट्टी से पैदा किया फिर यका यक तुम बशर हो कि जमीन में तम तशीरून फैलते चले जा रहे हो। और उसकी निशानियों में से ये है कि उसने तुम्हारे लिए मिन अनफुसिकुम अज़वाजा तुम्हारे लिए तुम्ही में से ज़ौज बनाए। और यहाँ पे अल्लाह ताला ने जमीर जो है ना वो मर्दों की तरफ है और औरत के वजूद की बात अल्लाह ताला कर रहे हैं तस्कुनु इलैहा। ये मुअन्नस का सीगा है कि ताकि तुम यानी तुम मर्द उस औरत से सुकून हासिल करो वजअला बैनकुम मुवद्दतन व रहमा और तुम्हारे दरमियान उसने मुवद्दत और रहमत बना दी। तो सुकून हासिल करने के जराए क्या क्या हो सकते हैं क्या क्या मकामात हो सकते जो अल्लाह ताला ने मियां बीवी का जो रिश्ता बनाया है ना उसमें एक जिंस की तस्कीन तो एक पहलू है जो जहनी और कल्बी जो मुआफकत है अगर वो मौजूद ना हो मिजाज की हमांगी ना हो तो सुकून नहीं हो सकता। तो औरत के लिए पहली चीज क्या है कि वो अपने शोहर के लिए बायसे सुकून हो। वैसे सकन जो साकिन होता है ठहर जाना। तो अगर आप देखें कितने आदाब हमारे घरों के अंदर सिखाए जाते हैं कि मर्द जब काम से वापस आए तो उन्हें दरवाजे पे ही बुरी खबरें ना दी जाएं। मिसाल हमारी हदीस की किताबों से हमें मिलती है कि एक सहाबिया जो है उनके देखें बेटे की कहीं इंतकाल हो गया और उनके शोहर जो है वो बाहर थे जिहाद के सिलसिले में और जब वो वापिस आए रात को तो उन्होंने आराम से उनको खाना दिया। पहले खाना खा के जब वो आराम से बैठ चुके तो फिर उनसे कहा कि अगर कोई किसी ने आपको पास अपनी कोई अमानत रखी हो और फिर वो उसे वापस ले ले तो आप क्या करेंगे। तो उनके शोहर ने कहा कि जाहिर है कि मैं वो अमानत खुशी से उसे वापस दे दूंगा। तो फिर उनकी बीवी ने उन्हें बताया कि अल्लाह ताला ने आपको जो बेटा दिया था अमानत के तौर पर वो उसने वापिस ले लिया। तो आप देखिए कैसे खबर सुनाई उन्होंने। तो अपने मर्दों को औरत जो होती है ना अल्लाह ताला ने उसको बहुत ताकत दी है बहुत पावर दी है। अगर वो मिजाज को समझने वाली और दानाई और हिकमत से डील करने वाली हो तो मर्द की जो कमान है ना वो पूरी तरह उसके हाथ में आ जाती है। वो उसके उस तरह से डील करे कि वो उसके मिजाज के साथ टक्कर और वो एक हर वक्त एक चपकलश वाला मामला ना हो। जब तक ये सुकून की कैफियत घर के अंदर नहीं हो औलाद की तो अच्छी परवरिश नहीं हो सकती। अगर दोनों के दरमियान हर वक्त किसी ना किसी बात पे खिंचा खिंच होती रहे तो वो तो वैसे होगी दोनों एक अलग मिजाज के हामिल पर्सनैलिटीज होंगी। तो इन मैनर्स को निभाया जाए कि बच्चों के सामने बाकी घर वालों के सामने कौन सी बात करनी है कौन सी नहीं करनी। जो एक आम रवैया हो वो ये हो कि अच्छा अच्छा ठीक है अगर कोई बात कहनी भी है ठहर के कह लें दोबारा कह लें। अगर कोई बात उन्होंने कह दी है बुरी तरह डांट दिया कोई बात कह दी है तो उस वक्त ना जवाब दें उस वक्त खामोश हो जाए सुन लें और ठहर के बाद में जब गुस्सा उतर जाए अगले दिन बात बताएं कि आपने मुझे ऐसे कह दिया और सबके दरमियान कह दिया तो उसका ये बच्चों के ऊपर उसका ये असर होगा और बाकी घर वालों के ऊपर ये असर होगा। तो मर्द जो है वो जब उनकी वो गुजर जाता टाइम तो उस बात को सुन लेते हैं। तो तस्कुनु इलैहा अल्लाह ने पैदा किया तुम में से तुम्हारे इस ज़ौज को और उसका मकसद ये कि वो तुम उससे सुकून हासिल करो और अल्लाह ने दरमियान में ये अल्लाह ने खास जो है ना वो अपनी रहमत के तौर पर इस चीज को बनवाया है क्योंकि मर्द की अलग होता है औरत की अलग होती है। निकाह के रिश्ते में दोनों इकट्ठे हो जाते हैं। अगर अल्लाह ताला ये मुद्दत और ये रहमत न डाले ना बीच में रहमत के साथ वो मोहब्बत न डाल दे तो जिंदगी कभी भी पूरी तरह से नहीं गुजर सकती। इन फी ज़ालिका लआयात लिक़ौमिन यतफक्करून और उसकी निशानियों में से है आसमान और जमीन की पैदाइश वख्तिलाफ़ु अलसिनतिकुम जैसे अल्लाह ने इसे भी अपनी निशानी करार दिया ना वो ये ज़ौज का मिलना और फिर इतनी मोहब्बत हो जाती है आपस में कि वो जो है वो मर्द उसी घर के अंदर उसी बीवी के पास आके सुकून महसूस करता है और औरत भी तभी सुकून महसूस करती है जो मर्द उसके पास आ जाता है।
तो ये अल्लाह ने एक निशानी इसको करार दिया है कि बिल्कुल अलग, मगर यूं जो ऐसे इकट्ठे होते हैं कि पूरी जिंदगी गुजार जाते हैं। इसी तरह जुबानों का मुख्तलिफ होना भी, वह अलवानिकुम और तुम्हारे रंगों का मुख्तलिफ होना भी। अल्लाह ने एशियंस जो है उनकी स्किन टोन अलग रखी है ना, यूरोपियंस की अलग रखी है, अफ्रीकन्स की अलग रखी है, और हर रंग के साथ अल्लाह तआला ने बोलियां भी, इतनी तरह की जुबानें हैं कि यहाँ से आप अगर कराची का सफर करें तो मुल्तान जाते जाते आप कितने लहजे बदल के आपकी बिल्कुल अलग हो चुकी होगी, और कराची तक जाते जाते तो बिल्कुल ही जुबानें जो है वो अलग हो, कितनी जुबानों को आप एक्सपीरियंस कर लेंगे। तो ये अल्लाह तआला की निशानी है, इतनी जुबानें उसने ईजाद की। तो अल्लाह तआला की अपनी जुबान कौन सी है, और कब्र में किस जुबान में बात होगी, तो कब्र में किस जुबान में बात होगी, वहां कयामत में जब अल्लाह के आगे हमें तो अरबी आती नहीं होगी, फिर तो अरबी एक लाजमी वैसे होना तो चाहिए, कुरान को जाहिर पढ़ना तो अरबी एक लाजमी मजमून होना चाहिए, लेकिन असल बात यह है कि इतनी सारी जुबानें बनाने वाले को सारी जुबानें आती होंगी, तो वो हमसे उसी वे में कम्युनिकेट करेगा, उसी वे में बात करेगा अल्लाह ताला कि हम उसकी बात को समझेंगे और वो हमारी बात को समझेगा, चाहे वो पंजाबी हो, चाहे वो अरबी हो, चाहे वो फारसी हो, फ्रेंच हो, कोई भी जुबान दुनिया की हो सकती है। तो अल्लाह की तो ये निशानी है कि जिसने इतनी सारी जुबानें बनाई वो खुद सारी जुबानों का इल्म रखता है, और उसकी निशानियों में से है तुम्हारा रात और दिन को सोना और तुम्हारा उसके फजल को तलाश करना। यकीनन इसमें बहुत सी निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो गौर से सुनते हैं, और उसकी निशानियों में से ये है कि वो तुम्हें बिजली की चमक दिखाता है खौफ के साथ भी और तमा के साथ भी, और आसमान से पानी बरसाता है फिर उसके जरिए से जमीन को उसकी मौत के बाद जिंदगी बख्शता है। यकीनन इसमें बहुत सी निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो अकल से काम लेते हैं। वमिन आयातिही अन तकूम अस्समाउ वल अर्ज़ु बिअम्रिही, और उसकी निशानियों में से है कि आप खड़े हैं आसमान और जमीन उसके हुक्म से। इतना बड़ा, देखिए एक हॉल बनाना था तो कितने पिलर बनाए थे बीच में, मगर अल्लाह ताला ने जो इतने बड़े आसमान को खड़ा करना था तो उसने कितना बड़ा आसमान और ये जमीन उसने कैसे कायम की हुई है। ثم اذا دعاكم دعوة, और फिर जो ही उसने तुमको पुकारा तो तुम निकल आओगे, من الارض, जमीन में से, اذا انتم تخرجون, और फिर तुम उसी तरह जमीन से निकलने वाले होगे। जब अल्लाह की आवाज आएगी, जैसे उसने जमीन और आसमानों को बनाया तो जमीन को बनाया, अब मरने वाले सारे इंसान जमीन के अंदर है, जिस जमीन के ऊपर आप चल फिर रही हैं इसी जमीन के अंदर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम है, इसी में फिरौन है, इसी में नमरूद है, इसी में शद्दाद है, इसी में मूसा अलैहिस्सलाम सब, मगर जब अल्लाह ताला का हुक्म होगा तो सब जमीन से निकल आएंगे। तो ये भी अल्लाह की एक गौर करने वाली निशानी है, आसमानों और जमीन में जो भी हैं उसके बंदे हैं, सब उसी के ताबे फरमान है, वही है जो तखलीक की इब्तिदा करता है, फिर वही उसका अदा करेगा और ये उसके लिए आसान तर है। आसमान और जमीन में सब उसकी सिफत सबसे बदतर है, और वो जबरदस्त और हकीम है। वो तुम्हें खुद तुम्हारी अपनी जात से एक मिसाल देता है। अब ये इस मिसाल को गौर से सुनिए, क्योंकि अल्लाह ताला अपनी इख्तियार और अपनी तौहीद को समझाते हैं इख्तियारात के जरिए से, कि क्या तुम्हारे उन गुलामों में से जो तुम्हारी मिल्कियत में है, कुछ गुलाम ऐसे भी हैं जो हमारे दिए हुए माल और दौलत में तुम्हारे साथ बराबर के शरीक हों, और तुम उनसे इस तरह डरते हो जिस तरह अपने हम असरों से डरते हो। इस मिसाल को, इसी तरह की मिसाल पीछे भी गुजरी थी, हमने एक दिन पहले भी इसको डिस्कस किया, कि वो इस तरह से कोई अपनी यानी बेटी तो दे देगा, शादी तो कर देगा, दामाद बना लेगा दूसरे को, लेकिन वो कभी बराबर की जायदाद तकसीम नहीं करेगा। कि इतना, फिर यहाँ अल्लाह ने उसकी मजीद ये वजाहत कर दी है कि इतना बराबर का ओहदा दे दे, इतना बराबर का उसको रैंक दे दे कि अब उससे डरे भी, फैसले करते हुए कोई भी मामला तय करते हुए उसे उससे डर भी लगे। तो इतना इख्तियार तो कोई भी किसी को नहीं देगा, तो अल्लाह कैसे देगा अपना इख्तियार कि अल्लाह को डर लगे कि किसके बारे में मैंने क्या फैसला करना है, किसके बारे में नहीं करना। इस तरह हम आयात खोल कर पेश करते हैं उन लोगों के लिए जो अकल से काम लेते हैं, मगर ये जालिम बेसमझे बूझे अपने तखय्युलात के पीछे चल पड़े हैं। अब कौन उस शख्स को रास्ता दिखा सकता है जिसे अल्लाह ने भटका दिया हो, ऐसे लोगों का तो कोई मददगार नहीं हो सकता।
तो ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ए नबी के पैरों यकसू होकर अपना रुख उस दीन के संग जमा दो। फअकीम वजहका लिद्दीनी हनीफा, हनीफ जो है ना वो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जिस दीन पर थे उसे भी दीन हनीफ कहा जाता है ना, इस्लाम था वो भी, मुसलमान थे वो सारे, लेकिन हनीफ किसको कहते हैं? हनीफ यकसू होना मसलन किस चीज पे यकसू होना? फर्ज करें कि जैसे कोई बच्चा जो है वो ये सोचता है कि मैंने तो साइंटिस्ट बनना है या मैंने तो आईटी प्रोफेशनल बनना है और मैंने उस लेवल पे जाना है कि मैंने ये ड्रोन जो है वो कैमरे बनाने हैं और मैंने ड्रोन अटैक्स करने वालों का जो जवाब देने वाला मैंने टेक्नोलॉजी इजाद करनी है, तब वहां हनीफ का लफ्ज अब कहाँ लगाएंगे? तो वो कंसंट्रेट रहे, बिल्कुल यकसू रहे अपने मकसद पर। वो वही किताबें निकाल निकाल के पढ़ेगा, वो ऐसे टीचर्स से मिलेगा, वैसी एकेडमीज ज्वाइन करेगा, उसकी सारी जिंदगी जो है वो उसी मकसद के गिर्द घूमेगी कि मैंने साइंटिस्ट बनना है। तो अगर आपने दीन पे यकसू होना है तो इसका क्या मतलब होगा फिर? ये सारे काम करके आप फिर कोई दीन की किताब लेके बैठी हैं, आप फिर कोई कोना समझना चाह रही हैं, फिर कोई गोशा डिस्कस करना चाह रही हैं, आप कहीं से अरबी पढ़ रही हैं, कहीं से आप हदीस पढ़ रही हैं, कहीं पे आप कुरान के नफाज की जिद्दोजहद कर रही हैं, सारी जिंदगी घूमे दीन के गिरदी। ये अल्लाह ने कहा कि कायम हो जाओ, यकसू हो जाओ, बिल्कुल अपने आप को उस दीन पे जमा दो। सारे काम होंगे, मैं आपको बताऊं, हमारे घरों में खाने भी पकेंगे, कपड़े भी धुलेंगे, बच्चे भी पलेंगे, ये सारी चीजें हमारी ऑटोमेटिक पे लगी होंगी। आप ऑटोमेटिक, आप सुबह उठ के गौर करें कि आप सुबह उठते ही जो दिमाग में आपकी आज के दिन का प्लान चल रहा होता है वो क्या चल रहा होता है, आज क्या पकाना है, नाश्ते में क्या बना के दूं बच्चों को, दोपहर में क्या बनाऊं, आज मैंने बाजार भी जाना है, फलां काम करना है, और मैंने अच्छा आज मैंने ये अलमारी समेट ली, ये ऑटोमेटिक चल रहा है। अगर इस सारी प्लान में नहीं है ना तो वो दीन नहीं है, उसको आपको लाना पड़ेगा, उसको आपको खुद पकड़ना पड़ेगा, उसको आपको जिद्दोजहद करनी पड़ेगी उसके लिए, तो वो आपकी प्लानिंग में आएगा। बल्कि अगर आप कोशिश करें, करती रहे तो एक वक्त आएगा कि आपकी टॉप प्लानिंग यही हो जाएगी, बाकी काम आपके ऑटोमेटिक होंगे, कोई काम ऐसा नहीं होगा जो आपके घरों का ना रुके, ना शादियां रुकती हैं, ना सारे बाकी सारे काम रुकते हैं, ना मेहमानों को आना जाना रुकता है, सारा कुछ होता है, लेकिन बस प्लानिंग में दीन का काम नहीं होता। तो दीन के काम को, बल्कि पढ़े लिखे लोग बैठे हैं सारे, सुबह उठ के अपनी डायरी पे दो काम दीन के लिखा करें, आज मैंने फलां आयत फलां तफसीर से पढ़नी है, आज मैंने एक फोन जो है वो इस क्लास की दावत के लिए करना है, आज मैंने ये मैसेज जो कितने लोगों को देखना है फॉरवर्ड करना है ताकि वो इस क्लास के अंदर आ सके, इसको प्लान करें और बाकी काम को ऑटोमेटिक पे लगाएं, वो काम तो हो ही जाएंगे। फिर कहा कि कायम हो जाओ फितरतुल्लाहि लती फतरन्नासा अलैहा, उस फितरत पर जिस पर अल्लाह ताला ने इंसानों को पैदा किया है। और वो फितरत क्या है कि हर इंसान फितरी तौर पर एक ही अल्लाह की पूजा करने वाला है, एक ही अल्लाह की बंदगी करने वाला है, उसकी फितरत उसके अंदर शिर्क नहीं डाला गया, उसकी जो बेसिक क्रिएशन है ना वहां पर शिर्क नहीं डाला गया। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फिर उसके वालिदैन हैं जो उसको यहूदी या ईसाई बना देते। तो इंसान को अल्लाह ताला कह रहे कोई जो तुम्हारी ओरिजिन है ना जिस पे तुम्हें तकलीफ किया गया उसी पे आ जाओ। ला तब्दील अली खलकिल्लाही, अल्लाह की बनाई हुई साख्त बदले नहीं जा सकती, ये मेरी और आपकी तखलीक जो है ना इसको आप बदल नहीं सकती, जितनी मर्जी कोशिश कर ले जो आपकी स्किन टोन है वो नहीं तब्दील होनी, कितनी आपने फेयर लवलियां लगा लगा के, कितनी आपने उनकी खाली जो उसकी क्रीमों की शीशियां है ना डस्टबिन के डस्टबिन भर के रख दे, जो आपकी असली रंगत है ना वो भी वही रहनी है, जैसी आंखें वैसी रहनी है, जैसे बाल है वैसे रहनी है, इस एक खल्क तब्दील नहीं होनी। तो जोर जो है ना वो इधर को लगाने की बजाय
उस फितरत को तलाश करें जिस पे अल्लाह ने हमें पैदा किया है और उस फितरत पे कायम रहने के लिए जोर लगाए। तो आप गौर करेंगे कि बाकी चीजें तो अल्लाह ताला आपको खुद देगा। ज़ालिका दीनुल क़य्यिम, यही रास्ता और दुरुस्त दीन है, लेकिन अक्सर लोग जानते नहीं है। कायम हो जाओ इस बात पर अल्लाह की तरफ रुजू करते हुए और डरो उससे और नमाज कायम करो और ना हो जाओ उन मुशरिकीन में से जिन्होंने अपना दीन अलग अलग बना लिया है और ग्रोहों में बट गए हैं। हर एक ग्रोह के पास जो कुछ है वो उसी में मगन है। लोगों का हाल ये है कि जब उन्हें कोई तकलीफ पहुंचती है तो वो अपने रब की तरफ रुजू करके उसे पुकारते हैं, फिर जब कुछ वो अपनी रहमत का जायका उन्हें चखा देता है तो यकायक इनमें से कुछ लोग शिर्क करने लगते हैं ताकि हमारे किए हुए एहसान की नाशुक्री करें। अच्छा मजे कर लो, अनकरीब तुम्हें मालूम हो जाएगा क्या हमने कोई सनद और दलील इन पर नाजिल की है जो शहादत देती हो इस शिर्क की सदाकत पर जो ये लोग कर रहे हैं। जब हम लोगों को रहमत का मजा चखाते हैं तो वो इस पर फूल जाते हैं और जब उनके किए करतूतों से उन पर कोई मुसीबत आती है तो वो यकायक मायूस होने लगते हैं। क्या ये लोग देखते नहीं कि अल्लाह ही रिस्क कुशादा करता है, जिसका चाहता है और तंग करता है। यकीनन इसमें बहुत सी निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो ईमान लाए। तो ए मोमिन, रिश्तेदार को उसका हक दे और मिस्कीन और मुसाफर को उसका हक। ये बेहतर तरीका है उन लोगों के लिए जो अल्लाह की खुशनुदी चाहते हैं और वही फलाह पाने वाले हैं। जो सूद तुम देते हो ताकि लोगों के अम्वाल में शामिल होकर बढ़े। वमा आतैतुम मिन रिबल यरबुअ फी अम्वालिन नास। अब ये यहाँ पे अभी सूद की अहकाम नहीं उतरे, ये तो मक्की सूरत है, सूरत रूम जो है ये तो मक्की सूरत है। यहाँ पर तो अभी सूदी माशरे और उससे अभी पाला पड़ा ही नहीं है, वो तो मदीना के अंदर जाके ये मसाइल पैदा हुए। यहाँ इब्तदाई तौर पर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अगर आप किसी को माल इसलिए दें कि वो लोगों के माल में शामिल होकर वो बढ़ जाए, लेकिन जो अल्लाह के नजदीक ऐसा माल नहीं बढ़ता। तो अब देखें ऐसे तहाइफ देना के जवाब में तहाइफ आए, है ना। लेन देन का हमारे माशरे में क्या ट्रेंड है, हम कहते हैं कि मैंने तो उसको जब वो 5,000 वाला सूट लेके दिया था तो ये देखो जरा वो खुद मुझे क्या देके गई है। तो ये अच्छा वो मुझे 10,000 देके गई थी, मेरे खावन की चाहे पूरी महाना कमाई 10,000 हो, मगर जब मेरे उसमें मौका आया वो मुझे 10,000 देके आई थी, मुझे तो 10 देना, मुझे तो 10 देना। तो देखे तोहफे देने दिलाने के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सुन्नत है ना उसको जिंदगी में ना उसको पकड़ ले। और वो ये कि आपने किसी को कुछ देना है तो अल्लाह को राजी करने और उसकी मोहब्बत में देना है और अपने स्टेटस के मुताबिक देना है, दूसरे के स्टेटस के मुताबिक नहीं देना। दूसरा तो चाहे कितने भी आला आप, हम कई लोगों को तो इसलिए देते देना ही देते नहीं कि उसके स्टेटस की चीज नहीं और ये पसंद नहीं है। तो लेने वाले के आदाब अलग है, लेकिन किस सोच के साथ देना कि मैं इतना दूं और वो जवाब में मुझे इतना दे, अल्लाह का वो कोई माल नहीं बढ़ता। और जो ज़कात तुम अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने के लिए देते हो उसके देने वाले ही दर हकीकत अपना माल बढ़ाते हैं। ज़कात के भी अभी अहकामात उतरे नहीं है, यानी जो माल तुम तस्किया करने के लिए देते हो, तालुकात की सफाई के लिए देते हो, उस इखलास और उस मोहब्बत के लिए देते हो, तो अल्लाह ताला ऐसे माल को बढ़ाता है। अल्लाह ही है जिसने तुमको पैदा किया, फिर वो तुम्हें रिस्क देगा, फिर वो तुम्हें मौत देता है, फिर वो तुम्हें जिंदा करेगा। क्या तुम्हारे ठहराए हुए शरीकों में कोई ऐसा है जो इनमें से कोई भी काम करता हो, पाक है वो और बहुत बाला बरतर है उस शिर्क से जो ये लोग करते हैं। खुशकी और तरी में फसाद बर्पा हो गया है लोगों के अपने हाथों की कमाई से, ताकि मजा चखाए उनको उनके बाज अमाल का, शायद के वो बाज आ जाएं। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहो कि जमीन में चल फिर कर देखो पहले गुजरे हुए लोगों का क्या अंजाम हो चुका है, इनमें से अक्सर मुशरिक ही थे। तो ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना रुख मजबूती के साथ जमा दो उस दीन रास्त की समत में, कबल इसके कि वो दिन आए जिसके टल जाने की कोई सूरत अल्लाह की तरफ से नहीं है। उस दिन लोग फट कर एक दूसरे से अलहदा हो जाएंगे। जिसने कुफर किया है उसके कुफर का वबाल उसी पर है। जिन लोगों ने नेक अमल किया है वो अपने ही लिए फलाह का रास्ता साफ कर रहे हैं, ताकि ईमान लाने वालों और अमले सवाले करने वालों को अपने फजल से जजा दे। यकीनन वो काफिरों को पसंद नहीं करता।
उसकी निशानियों में से है कि वो हवाएं भेजता है बिशारत देने के लिए और तुम्हें अपनी रहमत से बहरामंद करने के लिए और इस गर्ज के लिए कि कश्तियां उसके हुक्म से चलें और तुम उसका फजल तलाश करो और उसका शुक्र गुजार बनो। और हमने तुमसे पहले रसूलों को उनकी कौम की तरफ भेजा और वो उनके पास रोशन निशानियां लेकर आए, फिर जिन्होंने जुर्म किया उनसे हमने इंतकाम लिया और हम पर यह हक था कि हम मोमिनों की मदद करें। अल्लाह ही है जो हवाओं को भेजता है और वो बादलों को उठाती हैं, फिर इन बादलों को आसमान में फैलाता है जिस तरह चाहता है और इन्हें टुकड़ियों में तकसीम करता है, फिर तू देखता है कि बारिश के कतरे बादल में से टपके चले आते हैं। ये बारिश जब वो अपने बंदों में से जिन पर चाहता है बरसाता है तो यकायक वो खुशोखुर्रम हो जाते हैं, हालांकि इसके नुज़ूल से पहले वो मायूस हो रहे थे। देखो अल्लाह की रहमत के असरात कि वो मुर्दा पड़ी हुई जमीन को किस तरह जला उठाता है। यकीनन वो मुर्दों को जिंदगी बख्शने वाला है, वो हर चीज पर कादिर है। अगर हम एक ऐसी हवा भेज दें जिसके असर से वो अपनी खेती को जर्द पाए तो वो कुफर करते रह जाएंगे। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम मुर्दों को नहीं सुना सकते, ना उन बहरों को अपनी पुकार सुना सकते हो जो पीर फेरे चले जा रहे हैं, और ना तुम अंधों को उनकी गुमराही से निकाल कर राह रास्त दिखा सकते हो। तुम तो सिर्फ उन्हीं को सुना सकते हो जो हमारी आयात पर ईमान लाते और सरे तस्लीम खम करते हैं। अल्लाह ही तो है जिसने जौब की हालत में तुम्हारी पैदाइश की इब्तदा की, फिर इस जौब के बाद तुम्हें कुव्वत बख्शी, फिर इस कुव्वत के बाद तुम्हें ज़ईफ और बूढ़ा कर दिया। जो कुछ वो चाहता है पैदा करता है, वो सब कुछ जानने वाला हर चीज पर कुदरत रखने वाला है। और जब वो साथ बर्पा होगी तो मुजरिम कस्में खा खा कर कहेंगे कि हम एक घड़ी भर से ज्यादा नहीं ठहरे हैं। इस तरह वो दुनिया की जिंदगी में धोखा खाया करते थे, मगर जो इल्म और ईमान से बहरामंद किए गए थे वो कहेंगे कि अल्लाह के नविश्ते में तो तुम रोजे हशर तक पड़े रहे हो, तो ये वही रोजे हशर है लेकिन तुम जान देना थे। बस वो दिन होगा जिसमें जालिमों को उनकी माजरत कोई फायदा ना देगी। वहुम ला युस्तअजबून, यानी वहां उनसे तौबा मांगी भी नहीं जाएगी, तवक्को भी तलब भी नहीं की जाएगी। वलकद ज़रबना लिन्नासि फी हाज़ल कुरआन मिन कुल्लि मसल, और हमने इस कुरान में हर तरह की मिसालें दे देकर समझाया है। वला इन जितहुम बि आयतिन, और अगर आप लेकर आए इनके पास हर निशानी, लयकूलन्नल्लज़ीन कफरू, तो जरूर ये काफिर फिर भी कहेंगे इन अंतुम इल्ला मुब्दिलून, कि तुम तो बस झूठी बातें बनाते हो। कज़ालिक यत्बअल्लाहु अला कुलूबिल्लज़ीन ला यअलमून, इसी तरह अल्लाह मुहर लगा देता है उन लोगों के दिलों पर जो इल्म नहीं रखते। फसबिर, सूरह रूम के आखिरी आयत अहम है कि आप सबर कीजिए, इन्ना वअदल्लाहि हक्कुन, बेशक अल्लाह का वादा सच्चा है। वला यस्तफिफन्नकल्लज़ीन ला यूकिनून, और ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके वो लोग जो यकीन नहीं रखते ना, वो आपको हल्का ना पाए। और मौलाना ने बड़ी इसकी अच्छी तशरीह की हुई है कि ऐसा कमजोर ना पाए कि तुम शोर मचाओ और वो दब जाए, तुम दब जाओ उनके बहतानों के सामने, तुम परेशान हो जाओ। और ये कौमी मफाद के नाम पर जो वो अपीलें कर रहे हैं, उन अपीलों के नाम पर तुम मसालेहत के लिए उतर आओ, इसकी बजाय वो तुम्हें अपने मकसद और शऊर में इतना होशमंद, अपने यकीन और ईमान में इतना पुख्ता, और इस अजम और में इतना रासिख, और अपने किरदार में कैरेक्टर में इतना मजबूत पाए कि कोई कुव्वत तुम्हें दबा ना सके। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुभान अल्लाह ऐसे ही साबित हुए। कोई कॉम्प्रोमाइज, कोई जो है वो हल्कापन, कोई कमजोरी हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में नजर नहीं आती। अल्लाह ताला हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से सीखने की तौफीक अता फरमाए और आप जैसा अल्लाह हम सारों को बनाए। सुभानक अल्लाहुम्म व बिहमदिक नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक। سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم آنس وحشتنا في قبورنا اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين ربنا تقبل منا
इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिही व असहाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।